Please let me know when to start. Hello. Hello. Yeah, sir, myself, Yes, Dr. sir, I'm Varun fine. Narada. Myself, Dr. Hi, Varun Dr. Varun. Narada. Hi. Yeah. Hi, sir. Thank you very much for giving your valuable time for us to sensitize our student on the topic of career mapping for pharmacy and value addition. No problem, sir. Thank you for inviting me. Thank you, sir. It is our great privilege to have with you an interaction. Okay, sir. You just tell me when to start, okay? We will start. No problem. Okay, sir. Just I will. दबाने के लिए डंबल वगैरह मारनी पड़ेगी। या डॉक्टर अजीत। हाय सर। यस प्लीज टेल मी। Yeah, sir. So, sir, welcome on the behalf of Jagannath University. I welcome Dr. Ajit Singh, the co-founder and chief executive officer of Climate Research Solution India, a young entrepreneur and scientist who have completed his PhD in cardiology from Manipal Academy of Higher Education and also worked as a research scientist for ICMR at the Department of Medicine, Kasturba Medical College, Manipal. Dr. Singh also serving as a national director for research at World Youth Health Federation and principal investigator for Manipal Health Failure Registry. In July 21, Dr. Singh has appointed as vice president of the Medical Artificial Intelligence Wing at Idka AI Mumbai, and Dr. Singh also published more than the 40 research papers in various disciplines. There is a lot of, I think, cover you have done, Dr. Saab. That's so, okay, sir. That's perfectly fine. Yeah. Okay, guys. So, I request you to please share your views regarding the career mapping of pharmacy and value addition. Sure, and sure, sure. Definitely. Definitely, sir. Definitely. So, thank you very much. First of all, every one of you, all the faculties of Jagannath University, Bahadurgarh and Jaipur as well. You know, Ajay sir was telling that there are the students from Jaipur University as well. Hello. And, good morning, everyone. Sorry for delayed due to some network problem. I am joining. So most welcome, sir, on behalf of Jagannath University. We welcome to you. Thank you, sir. Session. Thank you so much, sir. Please. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. And I think when I asked sir that how many students would be there, so sir told around 50 to 60, and then my team generated this link from one of our, you know, restricted Zoom subscription. So I think only 100 or 120 people can join in this, because you know, I was not aware that you know, many people will come, because I was informed that there will be around 60 people, 60 students. No issue, sir, no issue. So I'm so sorry who has left, but don't worry. You know, this session is getting recorded and everyone will get the recordings. So if you could have told me, then we could have, you know, do it for 1,000 people. We have other subscriptions as well for 500 and 1,000. So that's okay. We can share the recordings later. You can share with the students. That's not a problem. Okay, so guys, let me share my screen. And then I hope it is visible to everyone. Yes, sir, visible. Perfectly fine. So guys, Dr. Varun sir has, you know, nicely introduced me. I'm Dr. Ajit Singh. So PhD is just the higher education, the highest degree right now with me.
Otherwise, before that, I'm also B-Pharm. And after B-Pharm, I did my PharmD post-baccalaureate. So B-Pharm, I have finished in 2011. And then PharmD post-baccalaureate, Doctor of Pharmacy, after B-Pharmacy, that is 3 years. I have finished in 2014. And then I started working for Kasturba Medical College as Research Associate 3 and Research Associate 2. I'm an Initial Research Associate 2. So I was working in the Department of Cardiology, and then I got a lot of funds from, we applied for the funds from ICMR and from multiple industries, including Novartis and Sanofi and Servier, which is a France-based company, right? So then we got around 1.2 CR of funds to conduct the clinical research, because I was from the PharmD background. I had that, I had to spend around 2.5 years, 3 years in, clinical site, and I was very much aware of the research. So before that, मैं आपको एक छोटी सी कहानी बताता हूँ, तो मेरी बी फार्म थी नोएडा से, ओके, नोएडा में एक कॉलेज था फार्मेसी का, दे वर रनिंग द फार्मेसी दैट टाइम एंड आई गॉट एडमिटेड इन 2007, बट माय बैच वाज लास्ट बैच इन दैट कॉलेज फॉर बी फार्म. After that, they shut down the B-Pharm, shut down the pharmacy from that college. Okay. Why they shut down the pharmacy from that college? Because that college is very famous, very famous in Gurgaon. Still, it's in in North India, one of the best management colleges. Okay, if you have heard of IILM, Academy of Higher Education, that is in Jaipur as well. Okay. That is in Gurgaon, Jaipur, Noida. Right now they are opening in Kurukshetra and all. So I did my B-Pharm from there, and my batch was last batch for B-Pharm. For the pharmacy. After that, they shut down the pharmacy college. So, I had no clue what to do, frankly, because our B-Pharm bhi aise hi tha. Bahut sare jo teachers the, wo contract base pe aate the ek ek week ke liye. Kyunki jab bhi koi PCI visit hoti thi, kyunki they had that mind, they made up that mind ki bhai hume B-Pharm yahan pe chalana hi nahi hai. Hume yahan pe B-Pharm band karna hai. तो फैकल्टीज को भी क्यों पे करना है, बच्चे जो हैं उनको जैसे चलना चल जाएगा, राइट? व्हाई आई एम टेलिंग दिस स्टोरी इज के आपके पास ऐसे सिनेरियो भी हो सकते हैं, कि भाई जहां पे आपको जो है पूरा एक्सपोजर ना मिले, बट स्टिल यू कैन डू अ लॉट. ठीक है, लाइफ में ऐसे ऐसे मोमेंट्स भी आएंगे कि जहां पे आपको कोई बहुत सारी सपोर्ट नहीं मिलेगी, यू डोंट हैव द गुड बैकग्राउंड, यू डोंट हैव द गुड कॉलेज, बट उनको कहते हैं ना, यू डोंट हैव टू कर्स देम, यू हैव टू फाइट बैक, यू हैव टू वर्क हार्ड, यू हैव टू डेडिकेट योरसेल्फ टू योर गोल, एंड देन यू कैन अचीव एनीथिंग. तो मैं इसलिए ये स्टोरी बताई. ठीक है, तो आई हैव डन माय बी फार्म इन 2011, एंड देन मैंने और मेरे एक और फ्रेंड ने बी फार्म के बाद वी थॉट लाइक कि यार बी फार्म में तो कुछ नहीं हुआ है, एंड वी हैव नो क्लू व्हाट टू डू. एक छोटा सा प्लेसमेंट हो गया था 9-10 हज़ार का मार्केटिंग सेल्स के लिए, कोई कंपनी थी, लोकल कंपनी, न्यूट्रल लाइफ और समथिंग कुछ तो था. तो उसमें हमारा एक लोकल प्लेसमेंट हो गया था, बट हमने फिर वो छोड़ दिया. हमने सोचा यार इसके बाद कहाँ ही जाएंगे 9-10 हज़ार की जॉब करके अभी, और उसके बाद क्या ही फ्यूचर होगा, लेट्स गो फॉर हायर एजुकेशन, राइट? सो वी थॉट अ लॉट, एंड वी केम टू नो दैट टाइम ओनली, बिफोर दैट वी डिड नॉट इवन नो अबाउट फार्मडी, दिस डॉक्टर ऑफ फार्मेसी पोस्ट बैकलोरेट. तो हमने सोचा चलो कुछ नहीं है तो कम से कम डॉक्टर की डिग्री मिलेगी आफ्टर बी फार्म. फ्रेंकली दैट वाज द एम इन आवर माइंड, एंड वहां से छोड़ के, बट एक चीज और थी दिमाग में कि अगर करना है तो इंडिया के बेस्ट कॉलेज से करना है, किसी से भी. एंड दैट टाइम मणिपाल वाज नंबर वन, स्टिल मणिपाल इज नंबर 7 इन NIRF रैंकिंग फॉर फार्मेसी. ओके, सो दैट टाइम मणिपाल वाज नंबर 1, एंड स्टिल मणिपाल इज नंबर 2 फॉर फार्मडी. ओके, और उसके बाद भारतीय विद्यापीठ, देन JSS. साउथ इंडिया में ही सारे कॉलेज थे, अभी तो नॉर्थ इंडिया में भी है फार्मडी के कॉलेजेस, महर्षि मार्कंडेश्वर है, MMU मुल्लाना है, अम्बाला है, और गीतांजलि यूनिवर्सिटी है उदयपुर में, और ISF मोगा है फार्मेसी के लिए, फार्मेसी प्रैक्टिस के लिए, और फार्मडी के लिए नॉर्थ इंडिया में. तो हमने यहाँ पे आके, सो वी केम टू मणिपाल, देयर वाज अ टेस्ट, वी क्लियर्ड द टेस्ट एनी हाउ, एंड we got into money, the number one college of that time, right? तो फिर हमने यहाँ पे 3 साल आके, जो मणिपाल का environment है, that is totally different. मणिपाल is like के सब कुछ मिलता है तुम्हें, every possible exposure they will give to you,
every possible exposure, like if you're in clinical, laboratory, if you're in regulatory affairs or any department, they are the best. Aisa kehte hai na, abhi bahut purana college bhi hai, matlab purane college ke sath experience log bhi hain aur resources bhi bahut sare hain, to matlab काफी सारे एक्सपोजर, काफी सारी अच्छी चीजें हमें यहाँ देखने को मिली. एंड देन वी थॉट लाइक ओके नाउ वी गॉट द प्रॉपर एक्सपोजर, सो लेट्स डू समथिंग. एंड देन वी स्टार्टेड, देन आई स्टार्टेड वर्किंग ऑन द रिसर्च. सो आई थिंक किसी का माइक ऑन है, ये माइक आप ऑफ कर लीजिए प्लीज. और मैं सबको म्यूट कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए. कैन आई इवन म्यूट फ्रॉम माय टीम? यस, म्यूट एवरीवन फॉर सम टाइम एंड देन वी कैन ओपन एट द टाइम ऑफ question and answer session. Yeah, right, go for it. Yeah. Okay guys, yes sir, done. So abhi kuch der ke liye sirf main bolunga guys, no disturbance, theek hai. To fir maine yahan pe beef family start kiya apna first year. Aur first year mein jo matlab dekhne ko mila na ki yaar ye to humne kabhi dekha hi nahi tha, ye to humne socha hi nahi tha ki pharmacy aisi bhi hoti hai, matlab literally ki pharmacy mein itna bhi seekhne ko mil sakta hai. एंड देन मैंने फर्स्ट ईयर से ही अपना मतलब जाना आना हॉस्पिटल रिसर्च और वो सब कुछ में थोड़ा थोड़ा इंटरेस्ट जगाया. एंड देन इन 2013 मैंने अपना पहला पेपर लिखा था, केस रिपोर्ट था डेफिनेटली, बट वो मतलब हॉस्पिटल जाते थे तो हॉस्पिटल में बहुत सारे लोग जानते पहचानते थे और काफ़ी लोगों का अच्छा रिकॉग्निशन था क्योंकि हम काफ़ी अच्छा काम भी करते थे. एंड मतलब ऐसे ही नहीं कि अपनी तरफ से भी और मार के भी कराया जाता था कि भाई हाँ तुम्हें करना ही है. फिर मैंने अपना पहला पेपर पब्लिश किया. एंड पहला पेपर जो मेरा पब्लिश हुआ दैट वाज इन ब्रिटिश मेडिकल जर्नल, ओके BMJ. द इम्पैक्ट फैक्टर इज स्टिल आई थिंक मोर देन 14. आई मीन दैट इज इन द टॉप 5 जर्नल्स इन द वर्ल्ड, तो मेडिकल साइंस. तो फिर तो उसके बाद मैंने मुड़के नहीं देखा. उसके बाद तो मैंने रिसर्च पे रिसर्च, बहुत सारे पेपर्स और रिव्यू पेपर्स, और उसके बाद ओरिजिनल रिसर्च में मेरा बहुत इंटरेस्ट था कि भाई कुछ तो नया करना है, कुछ तो नया देखना है कि कैसे रिजल्ट्स आते हैं, कैसे हम कुछ ऐड कर सकते हैं, वैल्यू ऐड कर सकते हैं. तो मतलब क्लिनिकल रिसर्च के बारे में मेरा बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है क्लिनिकल रिसर्च में, और क्लिनिकल रिसर्च भी कार्डियोलॉजी में, मतलब अपने जो हार्ट पे रिसर्च करने के मामले में. तो मैंने हार्ट पे काफ़ी रिसर्च किया. और उसके बाद जब मैं फाइनल ईयर में था अपने फैमिली के, तो हमारे कार्डियोलॉजी के HOD थे यहाँ पे. So he told me like, Ajit, you are very good in research. You have published 2-3 papers. I mean, by the time I had 5 papers actually. So he told, why don't we write some grants to ICMR or some companies? So I was very happy because that was my main domain, right? So हमने grant लिखा और फिर हमने 6 जो sponsors होते हैं, 6 sponsors पे submit किया. And then out of 6 sponsors, we got from 3. So ICMR was offering 36 lakhs. For this Manipal Heart Failure Registry, sir, I was telling that I'm the principal investigator for Manipal Heart Failure Registry. So that is India's one of the largest heart failure registry, one of the largest heart failure registry in India till date. So ICMR was offering 36 lakhs ka grant. And then another company, Sanofi, was giving some 56 lakh. And then Novartis, the third company which was accepted, was offering us 96 lakhs. So definitely, yaar, paisa jahan jyada hai, wahan jayenge. So, we got into this Novartis and we got that grant and we got our, first research, sponsored research grant journey I started in 2015. And till date, for the single registry, I have 2.5 crore ka grant. And uske baad 5 more, clinical trials from the companies. And aaj tak pata nahi, matlab, मैंने काउंट नहीं किया है, बट 15-16 क्लिनिकल रिसर्च ग्रांट्स फ्रॉम ICMR, DST, DBT, CSIR, गवर्नमेंट की कोई भी ऐसी एजेंसी नहीं छोड़ी है जिसमें से मुझे मतलब क्लिनिकल रिसर्च के लिए ग्रांट्स, ट्रैवल के लिए ग्रांट, इंटरनेशनल ट्रैवल कहीं के भी लिए, या फिर यूरोपियन सोसाइटी ऑफ कार्डियोलॉजी यूरोप की और अमेरिकन कॉलेज ऑफ कार्डियोलॉजी, या फिर ISPOR हो, या फिर जो भी टॉप एजेंसीज हैं या कंपनीज हैं जितनी भी, कम से कम मतलब 10-15 ग्रांट क्लिनिकल रिसर्च के लिए लिए. तो मेरा कहना सिर्फ यहाँ पे इतना है, जस्ट टू व्हाट वी से टू एनकरेज यू के सारे ऑड्स को पार करके, इफ यू आर रनिंग बिहाइंड योर गोल, इफ यू आर रनिंग बिहाइंड योर इंटरेस्ट. मेरा इंटरेस्ट कार्डियोलॉजी में था तो मैं कार्डियोलॉजी में आ गया, मेरा इंटरेस्ट क्लिनिकल रिसर्च में था तो मैं क्लिनिकल रिसर्च में आ गया. और एक चीज और बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं यहाँ पे ऑल द स्टूडेंट्स यू शुड हियर इट वेरी वेल,
कि भाई इंटरेस्ट जो है वो इट्स नॉट नेसेसरी दैट योर इंटरेस्ट इज फ्रॉम द चाइल्डहुड. कहते ना कि भाई हमारा बेटा तो बड़ा होकर पायलट बनेगा, डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा. दैट इज यू नो योर पेरेंट्स ड्रीम्स डेफिनेटली. बट यू कैन फाइंड योर ड्रीम, यू कैन फाइंड योर इंटरेस्ट एट एनी एज ऑफ यू नो एनी स्टेज ऑफ द एज, एनी स्टेज, whether it's childhood, whether it's your 10th class, when you are passing your 12th class and you suddenly see your friends are going to this and you find your interest, you find your, you know, favorite subject that time. So, you can go anywhere. That's not necessary that your interest is going to go. My interest is not going to go in B-Farm. Before that, literally, I prepared for NEET. I mean, that time, NEET was not. At that time, our AFMC or, you know, ye medical ke exams, hote the, all India medical exams, hote the, wo the, but मेरा क्लियर नहीं हुआ एक दो बार में. देन आई थॉट लाइक ओके लेट्स गो टू बी फार्म. कुछ तो करना ही था हेल्थ साइंस में मुझे, मतलब घर में सारे इंजीनियर्स थे तो मुझे लगा कि मुझे कुछ तो हेल्थ साइंस में करना चाहिए. मेडिकल में नहीं हुआ तो देन आई वेंट टू बी फार्मेसी. बट स्टिल गोल वाज नॉट क्लियर दैट टाइम. ठीक है, तो मेरा गोल कब क्लियर हुआ, जब मैं फार्मडी फर्स्ट ईयर में आया और मैंने देखा कि यार वी हैव ऑल सेटअप, वी हैव ऑल एक्सपोजर, वी हैव एवरीथिंग विद अस एंड दिस इज इंटरेस्टिंग. यू नो कार्डियोलॉजी इंटरेस्टिंग, कार्डियोलॉजी इज इंटरेस्टिंग एंड your clinical research part is very interesting. So I went to that. So apna interest, you can get your interest at any stage of your life, guys. Any stage of your life. ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि interest तुम जो है पैदा होके साथ में लेके आए हो. You can get your interest at any stage of your life, right? So let's change the slides. Let's go, you know, to the next slides. Okay, so उसके बाद, you know, फिर 2019 में मेरा जुलाई में पीएचडी कंप्लीट हुआ. ओके, सो हाउ आई गॉट इनटू द पीएचडी, तो यू नो प्राउडली आई एम द फर्स्ट इंडियन टू डू द पीएचडी फ्रॉम मेडिकल कॉलेज कंप्लीटली आफ्टर फार्मडी. ओके, आई एम द फर्स्ट पीएचडी टू डू द यू नो डू इट फ्रॉम मेडिकल कॉलेज 100%. तो यूजुअली जो फार्मेसी वाले होते हैं फार्मेसी कॉलेज से पीएचडी करते हैं, बट व्हेन आई गॉट दैट ग्रांट सो यूनिवर्सिटी वाज सो इंप्रेस्ड, यू नो यूनिवर्सिटी वाज सो इंप्रेस्ड एंड यूनिवर्सिटी ऑफर्ड मी that okay, आपके पास इतना है, आपको 3 साल तो काम करना है प्रोजेक्ट पे, सो लेट्स कम बैक एंड जॉइन अस एज ए पीएचडी, विल ग्रांट यू द पीएचडी आफ्टर योर यू नो कंप्लीशन ऑफ द वर्क. सो उसी में से एक छोटा सा प्रोजेक्ट पूरे ग्रांट में से पूरे प्रोजेक्ट में से एक छोटा सा एक एम ऑब्जेक्टिव निकाल के, तो दैट वॉज रियली बिग, बट वो निकाल के 3.5 साल में पीएचडी भी कम्प्लीट की उसके साथ में. एंड यू नो पीएचडी मैंने 1.5 साल अपने रिसर्च ग्रांट पे वर्क करने के बाद स्टार्ट की 2016 से, और 2019 में मैंने जुलाई में अपनी पीएचडी खत्म कर दी कस्तूरबा मेडिकल कॉलेज मणिपाल से कार्डियोलॉजी में. एंड देन आई स्टार्टेड यू नो वर्किंग टुवर्ड्स द क्लिनिकल रिसर्च एंड दिस इज माय इंटरेस्ट. तो मैंने मणिपाल छोड़ दिया कुछ दिन के लिए एंड आई स्टार्टेड माय कंपनी क्लीमेट रिसर्च सॉल्यूशंस. सो यू पीपल माइट बी यू नो नोइंग दैट व्हाट इज सीआरओस, राइट? सो सीआरओस आर नथिंग बट यू नो कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस, जो कि कॉन्ट्रैक्ट लेके स्पॉन्सर्स से और body firms say and they conduct the clinical trials. So I started my CRO you know with my people, with my team based in Hyderabad and Gurgaon. Gurgaon mein hamara corporate office nahi hai, Gurgaon mein hamara head office hai, but because I'm from there guys, main Gurgaon se hu aur basically UP se hu, Bulandshahr se, jo Noida ke paas mein hai, aapne suna hi hoga Jewar is in Bulandshahr, so main wahi se hu. Okay, to aur Gurgaon mein bhi hum hamara ghar hai and all, to humne registered company jo hai hamara मेन ऑफिस जो है वो गुड़गांव में है, और उसके बाद कॉर्पोरेट ऑफिस हमारी क्लीमेट रिसर्च सॉल्यूशंस का हैदराबाद में. हैदराबाद में इसलिए क्योंकि हैदराबाद इज द बेस ऑफ फार्मेसी, हैदराबाद इज द यू नो हब ऑफ फार्मेसी, और यहाँ पे हमारे लिए सारी चीजें, मतलब साइट सिलेक्शन, साइट को जाना, क्लिनिकल ट्रायल कंडक्ट करना, दैट्स इजी. सो वी स्टार्टेड इन हैदराबाद, बेस्ड इन हैदराबाद राइट नाउ, राइट? तो मैंने वहां पे स्टार्ट किया सीआरओ, एंड देन यू नो कोरोना केम आफ्टर 1 year, आफ्टर लाइक नॉट 1 year बट 10 months after starting CRO, corona came and then it was going on already, but fir maine socha ki okay let's do something for education, education for pharmacy students, and then we started Clemed educational services. I mean this is the wing of Clemed research solutions only. So I started you know educational services where we provide all kind of skill development courses, all kind of value added courses, and today I'll be talking about the value addition as well, what is value addition and how important it is for you know any student who is you know coming from you know very basic colleges or you know new colleges and you know other things where we really need to get. If you are from the top college also, you need value addition to your CV, you need value addition to your career, you need value addition to your skills.
So that's very important. That also I'll be talking about. So we started, you know, climate research solutions. Uske baad mein fir, abhi 2021 mein ICMR has called me because I was, you know, doing many studies at Manipal as you know, scientist or principal investigator. So humne fir ICMR se call aaya kyunki abhi mera jo wo 2.5 CR wala grant hai wo abhi bhi chal raha hai. That study is still going on. You know, Novartis is not going to leave that study. They're like, okay, let's extend. We need more data. We need good data because we are providing the neat and clean data. So they're greedy, you know, lalchi hai wo log. Unko data chahiye, Indian data chahiye, jisse ki wo apne aur naye drug development karke India mein launch kar sake heart failure ke liye. So, but it's good now because we are also getting, you know, money. We are also getting, you know, exposure. We are also getting to, you know, continue the research. So, hum bhi kar rahe hain, wo bhi kar rahe hain, wo paisa de rahe hain, hum kar rahe hain research. So, then 2021 mein March mein, mere paas call aaya ICMR se ke, you know, you come to Delhi and start our one of the very renowned project. Unka project 2008 se chal raha hai, diabetes ka. Diabetes in young patients. Young patients means, you know, in India right now, diabetes. So, you know, India is the hub of diabetes. India is the, you know, center of diabetes. So, India mein itna diabetes hai ke puri dunia mein kahin nahi hai. So, they are now, you know, conducting the research in young patients. Young patients means 25 years ke niche jo sare patients hai. 25 saal ke niche ke patients mein bhi, 25 saal ke niche ke logon mein bhi bahut diabetes ho raha hai. You know, type 1 diabetes, type 2 diabetes, gestational ladies mein, and matlab bahut sare aur diabetes ke type hain, GATA, LATA, GAD, ye jo hai apna. Okay, so young diabetes. So they were like, you come to Delhi and start the phase 3. Phase 1 and phase 2 are completed. So they wanted to follow up the patients. So they told like, you are expert in the registry, you come to Delhi and join us, you know, for ICMR. I told, bhai, mujhe Delhi wapas nahi aana hai because I'm very much settled in Hyderabad and in Manipal. Right now I'm in Manipal. So maine kaha, bhai, kuch Delhi mein, Delhi to nahi aana hai mereko. I don't want that position. Okay, aap rakho, but mere liye kuch South India mein hai to de do. So they made their, you know, one of the 10th India mein sirf 10 centers hain ICMR ke jo collaborating centers hain research ke liye. So I mean pehle 9 the, unhone 10th center Kasturba Medical College mein jahan se main padha tha, Manipal. That's big hospital, big college, 2600 bed ka hospital hai. So they set up the 10th center for me, exactly, for only for me. To unhone yahan pe set up kiya pura center, bole aap yahan pe jaake South India ka, you know, young diabetes ka research dekho. So I'm right now working as a research scientist for ICMR. This is scientist C for, you know, ICMR at Department of Medicine, Kasturba Medical College, Mahim, Manipal. And ye jo research hai, I mean, this is contractual based, kyunki ICMR kisi ko bhi, you know, government mein abhi aajkal, ICMR mein koi bhi permanent job nahi hoti. Koi bhi job kisi bhi level pe permanent nahi hoti. So it is like contractual based job. So abhi ye 3 saal ka contract hai, aur wo baad mein, matlab, 3 saal ka contract, they may, based on my performance, they may, you know, extend or not. That depends on them. But abhi to, मतलब भाई साइंटिस्ट सी में एंजॉय कर रहा हूँ ICMR का, ठीक है? ओके, सो आई थिंक, आई होप, यू नो, इससे थोड़ा सा एक मोटिवेशन मिलेगा कि भाई क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते. इफ यू हैव, यू नो, योर ओन इंटरेस्ट, देन यू विल गेट रिकॉग्नाइज्ड, यू नो, यू विल गेट रिकॉग्नाइज्ड एनीवेयर इन द वर्ल्ड. तो अगर आप किसी अपने इंटरेस्ट को लेके चलते हैं, उसमें कुछ अच्छा करते हैं, लाइक जैसे मैंने क्लिनिकल रिसर्च में किया, तो आपको सब रिकॉग्नाइज करेंगे, आपको सब लोग जानेंगे, और आपको आपके काम के बेस पे कहीं भी बुलाएंगे. आपको जॉब की प्रॉब्लम होगी ही नहीं. मैंने सिर्फ बी फार्म किया, फार्म डी किया, उसके बाद क्लिनिकल रिसर्च में घुस गया. क्लिनिकल रिसर्च में इतना किया है आज तक, 40 पेपर्स के ऊपर पब्लिश कर दिए हैं, टॉप इंपैक्ट फैक्टर जर्नल्स में 15 कंट्रीज विजिट कर लिए हैं, इतने सारे पेपर प्रेजेंट किए हैं आउटसाइड, 30 से ज्यादा पेपर तो मैंने इंडिया के बाहर प्रेजेंट किए हैं आज तक. इंडिया के बाहर 15 में से 12 कंट्रीज यूरोप की है. तो यू कैन, यू नो, जस्ट अंडरस्टैंड. और एक भी पैसा अपनी जेब से खर्च नहीं किया गाइस. सो इससे ज्यादा मोटिवेट मैं जो है आपको नहीं कर सकता कि इफ यू आर ट्रेवल फ्री, गो टू रिसर्च. क्लिनिकल रिसर्च और कुछ भी रिसर्च जो है, फैंटेस्टिक है यार. जाओ, एंजॉय करो लाइफ में, मतलब सब चीज मिलेगी, सब चीज, पैसा भी, घूमना भी, फिरना भी, इज्जत भी, और यू नो, पोजीशंस, जॉब की तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं रहेगी लाइफ में, ठीक है? तो लेट्स गो टू द टुडेज टॉपिक गाइस, बिकॉज आई हैव स्पेंट अराउंड 25 मिनट्स नाउ. सो आज का जो टॉपिक है, देयर इज नो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट फ्रॉम माई साइड. This talk is especially arranged to know our interest and build up, you know, our career on our interest, right? So, इसको start करने से पहले, guys, मैं अपनी team को बोलूँगा कि वो सबको सबके mics on कर दे, because this is going to be fun now. मैं आप सबसे पूछने वाला हूँ कि आपको क्या करना है B farm के बाद, ठीक है? तो interactive बनाते हैं इस चीज को, बातें करते हैं आपस में.
तभी तो एक दूसरे को जानने को मिलेगा और बताऊंगा ना मैं कैसे कैसे करना है, राइट? सो नाउ आई थिंक एवरीवन कैन टॉक, राइट गाइज? सो आप लिख भी सकते हैं चैट बॉक्स में और आप मुझे बता भी सकते हैं कि आपको क्या करना है. व्हाट डू यू थिंक इज करेक्ट आफ्टर बी फॉर्म? क्या करना है आपको, बताइए गाइज, मुझे बताइए आप सब लोग. व्हाट डू यू वांट टू डू आफ्टर बी फॉर्म? यस गाइज, लेट्स टॉक. ड्रग इंस्पेक्टर विशाल केडिया, फैंटेस्टिक. मेरे दो दोस्त हैं अभी, मेरे क्लासमेट्स ही हैं जो फार्म डी के निकले हुए, वो ड्रग इंस्पेक्टर हैं. साउथ दिल्ली में सीनियर ड्रग इंस्पेक्टर हैं डॉक्टर राजीव कुमार. क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मोनिका, रश्मि एम फार्म. ओके, मास्टर्स मतलब हायर एजुकेशन में जाना है बहुत सारे लोगों को, ड्रग इंस्पेक्टर ठीक है, मास्टर्स करना है और उसके अलावा बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप, परफेक्ट, फैंटास्टिक. ओके ओके, एम फार्म, फार्म डी, हायर एजुकेशन हो गया ठीक है, एम फार्म, मास्टर्स ओके, बिजनेस, बिजनेस ठीक है, एम फार्मेसी ओके. सो देखिए अभी मैं क्यों आपसे पूछ रहा हूँ ये सब चीजें, आप बोल भी सकते हैं, बात कर सकते हैं मुझसे, आपके माइक ऑन है, आप जस्ट ओपन द माइक एंड टॉक टू मी. सी अभी मैं क्यों पूछ रहा हूँ ये सब चीजें कि व्हाट डू यू थिंक इज करेक्ट आफ्टर बी फार्म, क्योंकि देखिए जब मैंने आपसे पूछा तो आपके पास सिर्फ दो ऑप्शन है, ओनली टू ऑप्शन आई हैव सीन हियर, मेजर लाइक थ्री ऑप्शन चलो कह देते हैं. एक तो एंटरप्रेन्योरशिप है आपके पास, दूसरा है मास्टर्स, मास्टर्स भी सिर्फ एक ही चीज मतलब एम फार्मेसी, राइट? और एक तीसरा है आपके पास, क्या बोला आपने यहाँ पे, लेट मी सी, एम फार्मेसी, बिजनेस और आई मीन और ड्रग इंस्पेक्टर. आपका जो एक कहते हैं ना कि व्हाट वी से, योर नॉलेज अबाउट कैरियर इज वेरी रेस्ट्रिक्टेड, योर नॉलेज अबाउट कैरियर इज वेरी मच रेस्ट्रिक्टेड. सो आज हम इसको इतना खोल के जाएंगे, आज हम इतने सारी चीजें डिस्कस करेंगे, इतनी सारी चीजें डिस्कस करेंगे कि बहुत सारी डिस्कस करेंगे आपके साथ में. मेरे पास भर भर के आपके लिए कैरियर ऑप्शंस हैं. यू विल नॉट यू नो फाइंड इट डिफिकल्ट टू गो टू इंडस्ट्री, यू विल नॉट फाइंड इट डिफिकल्ट टू गो टू यू नो मास्टर्स, यू विल नॉट फाइंड इट डिफिकल्ट टू गो टू यू नो अब्रॉड, फॉरेन कंट्रीज, एनीवेयर, जहां भी जाना है उसके लिए हमारे पास बहुत आपके लिए भर भर के मैं कैरियर ऑप्शंस लेके आया हूँ आज, और जो आराम से किए जा सकते हैं, यू कैन डू इट वेरी इजीली ठीक है. तो ओके, मार्केट रिसर्च, मेडिकल शॉप, बिजनेस, परफेक्ट, क्लिनिकल रिसर्च, एंटरप्रेन्योरशिप, राइट राइट. सो आई थिंक सब लोगों ने कर दिया है, तो लेट मी शेयर दिस स्लाइड. मैंने जो है ओवरऑल, जो आप बी फार्म के बाद कर सकते हैं, ओवरऑल हम चार जगह जा सकते हैं, चार डायमेंशंस में मैंने अपनी इस प्रेजेंटेशन को मतलब अभी जो इस स्लाइड को बांटा है. So there are the four dimensions. One is higher education. One is international pharmacy licensing exam. One is entrepreneurship. One is job or career. Right? Job या फिर अपना career मतलब job, जो भी आपको job में जाना है या industry में जाना है, that is your job. Right? Where you want to go exactly? सबसे पहले discuss करते हैं higher education. ठीक है? तो higher education में जैसे आप सबने बताया कि convenient, आप लोगों ने मुझे convenient बताया, सबसे ज्यादा convenient है PharmD और M Pharmacy. ठीक है, सो यू कैन सेलेक्ट योर एम फार्मेसी बेस्ड ऑन योर कन्वीनियंस, बेस्ड ऑन योर इंटरेस्ट, लाइक इफ यू वांट टू गो टू रेगुलेटरी अफेयर्स, इफ यू वांट टू गो टू फार्मास्यूटिकल मैनेजमेंट, इफ यू वांट टू गो टू यू नो फार्माकोविजिलेंस, इफ यू वांट टू गो टू यू नो एनी अदर डोमेन, फार्मास्यूटिकल एनालिसिस और यू नो एनालिटिकल केमिस्ट्री और फार्माकोलॉजी और यू नो फार्मास्यूटिक्स, किसी में भी, दिस इज टोटली अप टू यू वेयर यू वांट टू गो, बिकॉज योर एम फार्मेसी, इफ यू आर गोइंग टू एम फार्मेसी, दैट विल डिसाइड योर फ्यूचर, कि आपको भाई मैन्युफैक्चरिंग में जाना है, आपको कोई और इंडस्ट्री में जाना है जैसे मेडिकल राइटिंग, फार्माकोविजिलेंस में जाना है, या आपको कहीं मतलब फार्मडी करना है, या आपको मतलब इंडस्ट्री के अलावा किसी क्लिनिकल रिसर्च में जाना है, तो दैट डिपेंड्स ऑन योर यू नो चूजिंग ऑफ योर मास्टर्स, राइट? सो एम फार्मेसी में तो आपको पता है कि कितने सारे डोमेन्स हैं, एम फार्मेसी में डिस्कस करने वाला नहीं, फार्माकोग्नोसी है, फार्माकोलॉजी है, क्लिनिकल, बहुत सारी चीजें हैं, राइट? तो वो तो एक कन्वीनियंट है, वो आपको सबको पता है, राइट? उसके बाद दूसरा ऑप्शन जो आपने दिया है यहाँ पे वो है PharmD, राइट? सो PharmD इज डॉक्टर ऑफ फार्मेसी आफ्टर बी फार्म, दिस इज थ्री इयर्स एंड दैट इज लाइक काइंड ऑफ एक्सपोजर टू द क्लिनिकल रिसर्च, काइंड ऑफ एक्सपोजर टू द हॉस्पिटल. गाइज अगर बी फार्म के बाद आप PharmD करना चाह रहे हैं और इफ यू हैव दैट इन माइंड दैट यू विल बिकम डॉक्टर, तो PharmD के लिए बिल्कुल मत जाना, लिटरली आई एम टेलिंग यू, बिकॉज PharmD after B Pharm or after 12th, if you do 6 years, if you do 7 years of PharmD, it does not mean that you
यू विल बिकम डॉक्टर, ओके यू विल बिकम डॉक्टर, नॉट एट ऑल, ये मत सोचना कभी भी, क्योंकि सी यू आर अ फार्मासिस्ट, ठीक है, देर आर डिफरेंट रोल्स एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज, डेफिनेटली देर आर डिफरेंट रोल्स एंड रेस्पॉन्सिबिलिटीज, बी फार्म के बाद अगर फार्मडी है या कंप्लीट फार्मडी है सिक्स ईयर्स वाला, उसके रेस्पॉन्सिबिलिटीज बहुत अलग होते हैं. रेस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं यू नो क्लिनिकल रिसर्च, रेस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं क्लिनिकल फार्मासिस्ट, रेस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं हॉस्पिटल में जाके पेशेंट्स को देखना, प्रेस्क्रिप्शन को एनालाइज करना, उनसे मतलब क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं आपके प्रेस्क्रिप्शन में, जैसे कभी कभी डॉक्टर्स आते हैं वो बाई मिस्टेक जल्दी जल्दी में कुछ गलत लिख के जाते हैं, तो आपका काम है उन कमियों को खोजना, उन कमियों को करेक्ट कराना, ठीक है. बट आप डॉक्टर ऑफ फार्मेसी के बाद बिल्कुल क्लियर कट, ये अगर आप ये सोच के आ रहे हैं कि इसके बाद हम डॉक्टर बन सकते हैं, मेडिकल यू नो शॉप खोल सकते हैं, या फिर हम क्लिनिक खोल सकते हैं, या फिर हम प्रिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं, अगर आपके दिमाग में ये सोच है, देन डोंट कम टू फार्मडी, बिकॉज दैट इज नॉट पॉसिबल, नॉट ओनली इन इंडिया, एनीवेयर इन द वर्ल्ड दैट इज नॉट पॉसिबल, बिकॉज देयर इज अ फाइन लाइन बिटवीन टू प्रोफेशंस, वन इज मेडिकल प्रोफेशन, वन इज फार्मेसी प्रोफेशन. वी आर द हेल्पिंग हैंड फॉर doctors, we are not the competitors for them, okay, and legally also by laws also you are not allowed to do that. So aapke liye bahut sari aur responsibilities hain jo main aaj bataunga ke family ke baad kya kar sakte. If you are interested in family, amazing, I'm not telling ke bhai ye koi galat option hai, ye koi galat career option hai. Family ke baad aapke liye bahut sare career options open ho jayenge aur bhi naye, in the hospitals, in the industry, in the AI industry, you know, और what we say clinical research के बाद pharmacovigilance, और you know बहुत सारे नए options हो जाएंगे, medical license, pharmacometrics, बहुत सारे नए options आपके पास आ जाएंगे. But अभी जो है M pharmacy हो गया, pharmdy हो गया. अच्छा मुझे बताइए कि और क्या कर सकते हैं अभी farm के बाद, higher education में और क्या कर सकते हैं आप लोग M pharmacy और pharmdy के अलावा, क्या क्या higher education हैं आपके पास options में? MBA, perfectly fine, see you can go for MBA. You can go for MBA in any stream, pharmaceutical management, hospital administration. Hospital administration is one of the perfect job. You know, hospital administration में जाके आप MS बन सकते हैं, medical superintendent तक जा सकते हैं किसी भी position पे, ठीक है? क्योंकि अगर देखो, मैं एक एक cycle है, cycle मतलब चलाने वाला cycle नहीं, that's like you know career cycle. If you join as a clinical, if you join as a hospital pharmacist after B-Pharm, suppose, ठीक है? तो आप एक हॉस्पिटल फार्मासिस्ट ही रहेंगे, आपका प्रमोशन ज्यादा से ज्यादा चीफ हॉस्पिटल फार्मासिस्ट हो जाएगा, आप चीफ फार्मासिस्ट बन जाएंगे, पूरे हॉस्पिटल में जितनी फार्मेसी होंगी सबको आप ही देख रहे होंगे, बहुत सारी चीजें होंगी, राइट. बट आपको अगर हॉस्पिटल में और अंदर घुसना है, आपको और एडमिनिस्ट्रेशन में जाना है, आप अभी भी बी फार्म के बाद पीटीसी में जा सकते हैं, बहुत सारे काम कर सकते हैं. बट इफ यू वॉन्ट टू डू समथिंग मोर, इफ यू वॉन्ट टू डू समथिंग इन एडमिनिस्ट्रेशन, देन MBA इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन इज अमेजिंग. ओके, MBA इन हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन जाओ, एक दो साल ट्रेनिंग करो कहीं हॉस्पिटल्स में, देन ज्वाइन एज यू नो कुछ भी, मतलब कोई भी ज्वाइन कर लो हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में, नीचे जूनियर पोस्ट, यू कैन बी द MS मेडिकल सुपरिंटेंडेंट वन डे फॉर श्योर. बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, और अभी यहाँ पे किसी ने लिखा है MS, MS भी है B-Pharm के बाद, you can go for MS, MS in you know pharmacology, MS in you know manufacturing, MS in you know analytics, MS in data science, MS in you know what we say it pharmacoinformatics, MS in you know क्या है वो pharmacoeconomics, तो MS pharmacogenomics आप कर सकते हैं, you know you can go for MS also. MS is one of the wonderful option, but MS India में अभी नहीं है. MS के लिए you have to go to US, Canada, Australia or you know न्यूजीलैंड और यूके, कहीं भी. बट इंडिया में अभी MS का इतना बड़ा ऑप्शन नहीं है, MS इंडिया में नहीं होता है आफ्टर बी फार्म, राइट. बट MS इफ यू आर थिंकिंग टू गो आउटसाइड, डेफिनेटली MS इज वन ऑफ द गुड ऑप्शन. ओके, अब मैं आता हूँ PhD पे. यस, परफेक्टली फाइन आकाश एंड धर्मेंद्र, आप लोगों को पता है, यू नो द न्यू NEP रूल्स, यू नो द न्यू UGC रूल्स, पीपल विद द 4 years डिग्री ऑल्सो डायरेक्टली कैन एंटर इन टू द PhD, ठीक है. हमने क्या किया है वो डिफरेंट है, हमने मतलब पहले बी फार्म किया, फिर उसके बाद 3 साल का या 2 साल का डिग्री करना पड़ता था, फिर जाके PhD के लिए बहुत स्ट्रगल करने पड़ते थे, देन वी यूज टू गेट द PhD, ठीक है. लेकिन अभी ये नया रूल है UGC का कि यू कैन डू PhD आफ्टर बी फार्म एज वेल, दैट रूल हैज बीन इम्प्लीमेंटेड. ओके, इम्प्लीमेंटेड, दैट विल स्टार्ट, दैट सम यूनिवर्सिटीज हैव इवन स्टार्टेड के यू नो यू कैन डू PhD डायरेक्ट आफ्टर 4 years ऑफ डिग्री, ये नया UGC का रूल है. तो इफ यू आर इंटरेस्टेड इन PhD ऑफ एनीथिंग, यू कैन गो फॉर PhD, राइट. देन यहाँ पे है एक किसी ने लिखा है कि सर कैन आई डू MD आफ्टर B-Pharm, नॉट एट ऑल. बच्चा देवराज, B-Pharm के बाद तो MD हो ही नहीं सकती है,
और लोग जो मुझसे पूछते हैं, मेन क्वेश्चन ये पूछते हैं कि क्या हम फार्मडी के बाद एमडी कर सकते हैं? नहीं कर सकते. इंडिया में तो फार्मडी और बी फार्म के बाद एमडी पॉसिबल ही नहीं है, मतलब कोई ऑप्शन ही नहीं है. बट कैनेडा में होती है और ऑस्ट्रेलिया में होती है. और ठीक है, तो इन दो कंट्रीज में जो जो एमडी होती है वो एमडी आप 12वीं के बाद भी कर सकते हो. दैट एमडी यू कैन डू आफ्टर 12th क्लास आल्सो. यू नो, नो नीड टू गो फॉर बी फार्म और नो नीड टू स्पेंड योर 4 years इन बी फार्म. यू कैन डायरेक्टली जंप एंड यू कैन डायरेक्टली गो टू दैट एमडी. ठीक है, तो अगर बी फार्म के बाद जा रहे हो तो भाई ये तो मतलब ये तो सनके हुए हो आप. सीरियसली 4 साल वेस्ट करने के बाद अगर एमडी करने जा रहे हो, क्योंकि वो एमडी तो आप 12वीं के बाद भी कर सकते हो. दैट एमडी इज 5 years, राइट? इन कैनेडा दैट एमडी इज 5 years. तो वो एमडी अगर 12वीं के बाद कर सकते हो तो फिर बी फार्म के बाद क्यों करना है? 4 साल यहाँ पे वेस्ट करके क्यों करना है वो? या फिर फार्मडी के बाद 6 साल वेस्ट करके क्यों करना है? 6-7 साल वेस्ट करके इससे अच्छा 12th के बाद सीधे जाओ एमडी कर लो, राइट? सो एमडी को अपने दिमाग से निकाल दो कि भाई एमडी भी करना है हमें बी फार्म के बाद या फार्मडी के बाद, क्योंकि दिस विल बी वेस्टिंग your time and your parents' money, your money, your main thing. I'm not worried about money at all here. I'm worried about your career. I'm worried about your age, because you have given your 4 years somewhere to some degree. And उसके बाद अपना career आगे बढ़ाओ. Why to go back and start from the beginning? Right? You don't have to do that. Right, guys? Okay. So is it right for PhD after B-Farm, M-Farm is not required? Not at all, Gaurav. M-Farm is not required now. अगर आपके पास 4 साल की डिग्री है, मतलब B-Farm है, तो आप डायरेक्टली PhD में एनरोल कर सकते हैं. बट एक चीज है यहाँ पे कि सारी यूनिवर्सिटीज अभी अप्लाई नहीं कर रही हैं ये रूल. ओके, सारी यूनिवर्सिटीज में अप्लाई नहीं हो रहा है ये रूल, क्योंकि कुछ सारी यूनिवर्सिटीज ने अपोज भी किया है. जो नंबर टॉप यूनिवर्सिटीज हैं, दे आर लाइक के यू नो यूजीसी इज डाइल्यूटिंग द रूल्स, यूजीसी इज डाइल्यूटिंग द पीएचडी. सो कुछ सारी यूनिवर्सिटीज ने अभी ये इंप्लीमेंट नहीं किया है. एंड एक और चीज है, इसका जो गवर्नमेंट का रूल है, यू नो आफ्टर बी फार्म इफ यू वॉन्ट टू गो टू पीएचडी यू शुड हैव एटलीस्ट 75% एग्रीगेटेड मार्क. एग्रीगेटेड मार्क्स 75% 4 साल की डिग्री में जरूरी है. उसके बाद यू कैन डायरेक्टली जंप टू द पीएचडी. अगर 75 से नीचे है, then you have to go to masters and then PhD. तो ये रूल भी एक दिमाग में रखना है. बट इफ यू हैव 75+% aggregated, then you can definitely go to the universities for PhD. ठीक है, नॉर्थ इंडिया में भी है, बहुत सारे यूनिवर्सिटीज है, मैं नाम बता दूंगा. ठीक है, तो अगर 75% मार्क्स है आपके बी फार्म में, तो यू नो वन कैन स्टॉप यू फ्रॉम डूइंग द पीएचडी आफ्टर बी फार्म डायरेक्टली. ओके, राइट नाउ, बट ओनली इन सम यूनिवर्सिटीज विच आर अलाउइंग, राइट? सो ये हायर एजुकेशन के लिए हमारे पास अभी मैंने क्या बता दिया, एम फार्म हो गया, फार्मडी हो गया, एमएस हो गया है, और पीएचडी हो गया है. अभी हमारे पास एक और बहुत अच्छा ऑप्शन है गाइस. डिड यू हियर अबाउट एमपीएच, मास्टर्स इन पब्लिक हेल्थ? मास्टर्स इन पब्लिक हेल्थ आपको पता है? मास्टर्स इन पब्लिक हेल्थ इज वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन, आई एम टेलिंग यू, वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन. आपको एमबीए भी है, बहुत सारी चीजें, लेकिन मास्टर्स ऑफ पब्लिक हेल्थ इतना क्रेज है अभी. कोरोना के बाद तो जबरदस्त क्रेज आया है इंडिया में, नॉट ओनली इन इंडिया, एवरीवेयर, बिकॉज कोरोना इज पैंडेमिक, राइट? और एमपीएच इज नथिंग बट मास्टर्स ऑफ पब्लिक हेल्थ. मास्टर्स ऑफ पब्लिक हेल्थ मीन्स द कम्युनिटी रिसर्च, कम्युनिटी स्टडीज, कम्युनिटी वर्क, कम्युनिटी में सारा काम जो भी होता है. तो मास्टर्स ऑफ पब्लिक हेल्थ के बाद क्या क्या बन सकते हैं, मैं आपको लिस्ट आउट करता हूँ यहाँ पे. मास्टर्स ऑफ पब्लिक हेल्थ के बाद यू कैन बिकम एपिडेमियोलॉजिस्ट, you can become research scientist, you can become community scientist, you can become trial specialist, you can become, you know, any position of clinical research. theek hai, aur uske baad you can become data analyst, you can become statistician, kyunki ye sari cheeze mph mein padhai jati hain. to ye sari cheeze itni important hain aaj ke zamane mein. right now mph isn't trained. why it isn't trained? because you know, after corona, everyone wants to do the research on communities. And you know, India mein hamare paas ek bahut hi behtareen sanstha hai, ek bahut hi behtareen organization hai, that is called as PHFI. Who will write full form of PHFI without googling? Who will tell me what is PHFI without googling? Main aapko bahut sari nayi cheeze bataunga aaj. Who will tell me? Open your mic and tell me what is PHFI, guys. Yes, Public Health Foundation of India. Perfectly fine, Muskan. So, Public Health Foundation of India, jo hai, that is the branch of Ministry of Health and Welfare of Government of India, MOSW. Ye unke under mein ek organization hai, Government of India ki organization hai.
जो कि ऑल ओवर इंडिया इसके अभी 7 इंस्टीट्यूट हैं, 7 इंस्टीट्यूट, लाइक यू नो जैसे हमारे एम्स होते हैं ना, ऐसे PHFI भी है, PHFI पब्लिक हेल्थ फाउंडेशन ऑफ इंडिया जो है उसके भी 7 इंस्टीट्यूट हैं, और 7 इंस्टीट्यूट जो है वो ऑल ओवर इंडिया की हेल्थ पॉलिसी मेकिंग करते हैं. डू यू नो दैट ICMR और PHFI, these are the two organizations which make the policy for health in India. And PHFI पूरे all over India में community research को handle करता है, public health research को PHFI handle करता है in association with ICMR. ICMR clinical research के लिए, ICMR is Indian Council for Medical Research, clinical research. PHFI is for public health. So if you are MPH, if you are Masters in Public Health, you can directly join PHFI. There are hundreds of vacancies, thousands of the vacancies empty right now, vacant. Agar tum MH, tum agar, you know, MPH ho, jaake abhi 25,000, 30,000 ki immediate job after BFarm, MPH, starting analyst, 6 months ke liye. Uske baad immediately promote to the scientist, and scientist ki job jo hai, 1 lakh, 2 lakh, 1.5 lakh रुपए है जो साइंटिस्ट ए बी सी जो भी होते हैं बहुत सारे, एंड रिसर्च एसोसिएट कुछ भी ज्वाइन कर लो यार वहां पे. सो MPH इज वन ऑफ द कैरियर ऑप्शन, वन ऑफ द हायर एजुकेशन ऑप्शन फॉर ऑल ऑफ यू गाइस, ऑल ऑफ यू. ठीक है, तो आप जो है MPH भी कर सकते हैं. और अब एक चीज यहाँ पे मैं बताऊं कि MPH के लिए इफ यू वांट टू डू इट फ्रॉम इंडिया, देयर आर ओनली सर्टेन कॉलेजेस, नॉट एवरी कॉलेज यू नो ऑफर MPH. Not every college offer MPH. कुछ ही college offer करते हैं MPH के लिए, तो वहां से MPH करो, like Manipal है, Bombay University है, और कुछ दो चार और बहुत college है. Otherwise, उसके बाद फिर PHFI खुद भी MPH कराता है. If you get PH, you know, MPH from there, that's best. Otherwise, if you want to do it from outside, outside जाने के लिए सबसे best MPH colleges UK और Australia में होते हैं, और Ireland में. पूरी दुनिया में अगर MPH कहीं सबसे अच्छा है तो वो आयरलैंड, यूके और ऑस्ट्रेलिया में, क्योंकि दे गिव यू 100% पब्लिक एक्सपोजर. दे विल इमीडिएटली यू नो लैंड यू इनटू द पब्लिक, दे विल लैंड यू इनटू द कम्युनिटी. जाओ भाई कम्युनिटी में रिसर्च करो. ठीक है, तो दैट इज हायर एजुकेशन. हायर एजुकेशन में बहुत सारे ऑप्शन हो गए हैं, एम फार्मेसी है, फार्म डी है, एम एस है, यू नो, और फेलोशिप्स हैं, और फिर बी फार्म के बाद एम पी एच है, एम बी ए है. तो आपको जो अच्छा लगे वहां पे जाइए, और पी एच डी भी है बी एडिशन. उसके बाद मैं नेक्स्ट ऑप्शन पे आता हूँ, इंटरनेशनल फार्मेसी लाइसेंसिंग एग्जाम. सो अच्छा गाइस बताओ कि कितने लोगों को इंटरनेशनल फार्मेसी लाइसेंसिंग एग्जाम्स का पता है? हाउ मेनी ऑफ यू नो अबाउट इंटरनेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम्स, और हाउ मेनी ऑफ यू आर इंटरेस्टेड इन बिकमिंग द फार्मेसिस्ट आउटसाइड इंडिया? बताइए, विल मेक इट इंटरेस्टिंग गाइस. सी नेक्स्ट स्लाइड तो बहुत ही जबरदस्त आने वाली है. नेक्स्ट स्लाइड पे ये सारा जो भी है कैरियर, अभी तक तो आपसे मैं पूछ रहा हूँ कि क्या करना है और क्या क्या कर सकते हैं. So, see, when we talk about career options, it is not only about the jobs. It is about the higher education also. What are the other ways to, you know, go out and go after BPharm or go after your graduation? So, can someone tell me what is International Pharmacy Licensing Exams and what do you know about that? Any option about, any option of LLB after BPharm? Definitely. Definitely, yeah. Medical legal. You can go to the medical legals. If you are interested in LLB, go for it. Go for it. LLB is, you know, one of the, I will say, one of the, you know, top things, because there are very, very less medical legal advocates. Okay, so I think International Pharmacy Licensing Exam, किसी को नहीं पता है. Let me tell you, I'll take 5 minutes on that, 10 minutes, not actually 5 minutes, 10 minutes, but मैं बताता हूँ. International Pharmacy Licensing Exams है कि अगर आपको जैसे इंडिया में आप एक फार्मेसी शॉप खोलते हो, उसके लिए आपको एक लाइसेंस लेना पड़ता है. तो इंडिया में आपको कोई टेस्ट नहीं देना पड़ता, कुछ नहीं देना पड़ता, अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करो स्टेट काउंसिल में एंड यू विल गेट योर लाइसेंस, राइट? बट अगर आप इंडिया के होके या किसी और कंट्री में जाके, या फिर उस कंट्री वाले भी उस कंट्री में अगर उनको फार्मासिस्ट बनना है, देन दे हैव टू क्लियर द एग्जाम्स, राइट? अगर इंडिया वालों को कहीं बाहर जाना है, बाहर जाके फार्मासिस्ट बनना है, ओके, सो बाहर जाके फार्मासिस्ट क्यों बनना है जब इंडिया में बन सकते हैं? क्योंकि वहां पे लाइफ स्टाइल, सैलरी बहुत अच्छी है. अगर मैं कनाडा की बात करूं, यहाँ पे मैं 4-5 कंट्रीज के बारे में बात करूंगा, मेन कंट्रीज जहां पे इंडियंस जाते हैं, एक तो यूएई हो गया, दुबई, अबू धाबी एंड ऑल, एक हो गया कनाडा, एक हो गया ऑस्ट्रेलिया, एक हो गया यू नो जहाँ पे न्यूजीलैंड, और एक हो गया यूएसए. तो मैं आज इन कंट्रीज के बारे में बात करूंगा और सारी चीजें बताऊंगा आपको इसके बारे में, इंटरनेशनल फार्मेसी लाइसेंसिंग एग्जाम. तो सपोज इनमें सब में टॉप पे है कनाडा और ऑस्ट्रेलिया. क्यों है कनाडा और ऑस्ट्रेलिया? क्योंकि कनाडा और ऑस्ट्रेलिया का जो पैकेज है, सैलरी पैकेज,
मतलब कहीं का भी आउट ऑफ इंडिया, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा का सैलरी पैकेज कोई मंथली नहीं होता है, वहां आवरली पे करते हैं, आवरली फार्मासिस्ट को या किसी भी, मतलब वैसे फार्मासिस्ट को आवरली पे करते हैं, एंड दैट आवरली पे इज $40 to $60 $40 to $60 पर आवर. आपको 8 घंटे काम किया तो 8 × 32 $320 एक घर 8 घंटे में लेके अपने घर. उसके बाद भी there is no restriction on overtiming works. Overtiming works means overtiming आप उस भी उस pharmacist में उस employment you know उस employer के साथ में कर सकते हैं. Otherwise you can go to some other employer also. After 8 hours they will not have any right on you. आप as multiple jobs कर सकते हैं as you can do, as multiple as you can do. एक जॉब, दो जॉब, चार जगह जॉब कर सकते हैं. ठीक है, तो वहां पे अर्निंग्स का बहुत जबरदस्त है. मतलब वहां पे मेरे फ्रेंड्स हैं बहुत सारे नहीं, मतलब ऑलमोस्ट 60% ऑफ द पीपल फ्रॉम मणिपाल एंड साउथ इंडिया दे गो टू यू नो कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूएसए एंड यू नो अरब फार्मासिस्ट बनके बी फार्म के बाद और फार्म डी के बाद, क्योंकि वहां पे पे स्किल इतना अच्छा है. सी अगर आप कनाडा जाएंगे, ऑस्ट्रेलिया जाएंगे, सो कनाडा ऑस्ट्रेलिया जाने के लिए आपको एग्जाम्स तो डेफिनेटली क्लियर करने पड़ेंगे, फीस भी उसका होगा, बट एक बार इन्वेस्टमेंट के बाद वहां की सैलरी और लाइफ स्टाइल, अगर आप कनाडा में सेटल होते हैं या ऑस्ट्रेलिया में सेटल होते हैं तो आपको अपनी हेल्थ इंश्योरेंस की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी. गवर्नमेंट ऑफ ऑस्ट्रेलिया एंड गवर्नमेंट ऑफ कनाडा विल टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, विल टेक केयर ऑफ योर लाइफ इंश्योरेंसेस, विल टेक केयर ऑफ योर फैमिली, एजुकेशन, एवरीथिंग. यू हैव टू पे द टैक्सेस बट यू डोंट हैव टू वरी अबाउट योर हेल्थ इंश्योरेंसेस एंड योर फैमिली इंश्योरेंसेस. दैट विल बी कवर्ड बाय गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट्स देयर इन ऑस्ट्रेलिया एंड इन कनाडा. सो इसलिए लोग वहां की लाइफ स्टाइल के लिए, वहां पे पॉपुलेशन ज्यादा नहीं है तो वहां पे रिसोर्सेज बहुत है जीने के लिए, खाने के लिए सब कुछ मतलब मस्त है, तो इसीलिए लोग जाना पसंद करते हैं कनाडा और ऑस्ट्रेलिया इंटरनेशनल फार्मेसी लाइसेंसिंग एग्जाम देके. एंड देन यूएसए, देन यू नो यूनाइटेड अरब अमीरेट्स, बिकॉज यूएसए में भी सेम ही है, यू नो समवेयर अराउंड $40 to $50 पर आवर, और वो इंक्रीज होता रहता है, ऐसे ही नहीं है. इफ यू आर फार्मेसी मैनेजर आफ्टर सम टाइम देन योर सैलरी विल बी अराउंड $80 to $100 पर आवर. कैन यू इमेजिन यू आर अर्निंग $800 इन अ डे, the salary will be around $10,000 to $20,000 per month. $20,000 का मतलब हो गया के around 5 to 10-12 lakhs per month in INR. And मेरे एक दोस्त हैं पवन कुमार, वो हैदराबाद से हैं. He has cleared after PharmD, he has cleared Canadian examination. Right now, he is the manager. He is the manager of Walmart in Montreal. Okay. वो उनकी सैलरी जो है इस समय $15,000-$16,000 है. सो इट इज अराउंड टोटल मिला के उनको 8 lakhs के ऊपर आता है मंथली. तो बहुत पैसा है, ऐसा नहीं है, बाहर जाके बहुत बहुत पैसा है. लाइफ स्टाइल इज फैंटेस्टिक, स्कूलिंग, बच्चों की स्कूलिंग, एवरीथिंग इज गुड. तो आप कनाडा जा सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया जा सकते हैं, यूएई जा सकते हैं, यूएसए जा सकते हैं. मैं छोटा छोटा जल्दी जल्दी ब्रीफ करके बताता हूँ. कनाडा जाने के लिए आपको लिख लीजिए आप, या फिर रिकॉर्डिंग्स में बाद में देख लीजिए. कनाडा जाने के लिए आपको एक एग्जाम क्लियर करना पड़ता है, दैट एग्जाम नेम इज पीईबीसी, पीईबीसी फार्मेसी एग्जामिनेशन बोर्ड ऑफ कनाडा, पीईबीसी. तो ये एग्जाम जो होता है इसको मतलब अगर डिस्क्राइब करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा, ठीक है. लेकिन इसमें तीन स्टेज होते हैं एग्जाम में, तीन लेवल्स होते हैं. फर्स्ट लेवल होता है इवेल्युएशन एग्जाम, उसमें पूरी फार्मेसी से, पूरी क्लिनिकल सब फार्मेसी से, जैसे आप पेशेंट देखते हो सब कुछ किया जाता है वहां पे. आप जो है अपना सीधा सीधा बी फार्म के बाद डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं. डॉक्यूमेंटेशन वेरिफिकेशन होती है पहले, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका फर्स्ट टेस्ट होगा, वो होता है इवेल्युएशन एग्जाम टेस्ट. 200 MCQ क्वेश्चन आते हैं, आपको 4 घंटे में सॉल्व करने हैं. और सबसे बढ़िया बात है, कनाडा के जो पहले दो एग्जाम है, दो लेवल्स है, वो आप इंडिया से कर सकते हैं. कोरोना के बाद सबसे बेस्ट चीज ये हुई है कि कनाडा जाने की जरूरत ही नहीं है एग्जाम देने. इंडिया में बहुत जगह सेंटर्स हैं, इंडिया में गुड़गांव में जयपुर में, चंडीगढ़ में, दिल्ली में, अहमदाबाद में, यू नो, और साउथ इंडिया में तो भर भर के बैंगलोर, त्रिवेंद्रम, चेन्नई, मुंबई, पुणे, सब जगह सेंटर्स हैं, यू नो. तो आप कहीं भी, ये कोलकाता, बहुत सारी जगह सेंटर्स हैं, 35 सेंटर्स हैं इंडिया में. तो आप जो है वो एग्जाम इंडिया से कहीं से भी दे सकते हैं, राइट. तो 4 घंटे में 200 क्वेश्चंस एमसीक्यूज पहला लेवल, और वो आपको 60% मार्क्स से क्लियर करना है पहले लेवल पे. फिर दूसरा लेवल आता है, वो एमसीक्यू लेवल होता है. एमसीक्यू लेवल जो होता है उसमें भी वही होता है, 200 एमसीक्यू क्वेश्चंस 4 घंटे. लेकिन यहाँ पे परसेंटेज नहीं है, यहाँ पे आपको 60% से पास नहीं करना है, यहाँ पे परसेंटाइल होती है जो कि हर साल चेंज होती है, राइट. एंड परसेंटाइल गोज अराउंड 90-92% एवरी ईयर.
समवेयर अराउंड 85 to 92 years, 92% एक्चुअली हो जाता है. अगर आपने वो भी क्लियर कर लिया, उसके बाद फिर थर्ड स्टेज आती है ऑस्की, जो कि लाइव वाइवा होता है. वो आपको वहां बुलाएंगे कनाडा, लाइव वाइवा होगा, एंड देन आपको अगर आपने वो क्लियर कर लिया तो आपको लाइसेंस मिल जाएगा प्रैक्टिस करने के लिए कनाडा में. पूरा प्रोसीजर मैं किसी और दिन आप सबके साथ शेयर करूंगा. तीन लेयर का एग्जाम है, तीन लेयर का एग्जाम आपको क्लियर करना है अगर आपको कैनेडियन फार्मासिस्ट बनना है तो. ठीक है, उसमें बहुत सारे हर्डल्स भी हैं, वो भी डिस्कस नहीं करूंगा अभी. उसके बाद दूसरा अगर मैं, हाँ लेकिन एलिजिबिलिटी सिंपल है, आप बी फार्म के बाद डायरेक्ट जा सकते हैं. ऑस्ट्रेलिया में आऊं, ऑस्ट्रेलिया में सिर्फ एक एग्जाम है, दैट इज कैप्स, KAPS, वो भी आप इंडिया से दे सकते हैं. उसके दो एग्जाम होते हैं, मतलब एक एग्जाम में दो पार्ट होते हैं. सो पूरा का पूरा एग्जामिनेशन आपको एक ही दिन में देना पड़ेगा, एक मॉर्निंग में एक आफ्टरनून. कैप्स का पूरा एग्जाम देना पड़ेगा. आपने कैप्स क्लियर कर लिया, परसेंटाइल बेस्ड, नो परसेंटेज बेस्ड, तो आपको इंटर्नशिप करने के लिए, आपको 600 आवर्स का इंटर्नशिप करने के लिए ऑस्ट्रेलिया जाना पड़ेगा. वहां पे इंटर्नशिप करने के बाद फिर वहां का एक छोटा सा इंटरव्यू होता है, ज्यूरिसप्रूडेंस का इंटरव्यू, क्योंकि भाई रूल्स एंड रेगुलेशंस तो हर कंट्री के अलग होते हैं, आपको जानना पड़ेगा, बहुत जरूरी है. तो व्हेन यू गो देयर यू हैव टू क्लियर आउट दैट इंटर्नशिप एंड MCJE एग्जाम, जो कि वहां का ज्यूरिसप्रूडेंस एग्जाम है, देन यू विल गेट द लाइसेंस. ऑस्ट्रेलिया का सिंपल है. अटेम्प्ट में बता दूं, कनाडा के लिए लाइफ में दो ही अटेम्प्ट होते हैं, ऑस्ट्रेलिया के लिए राइट नाउ ओनली 3 अटेम्प्ट्स इन योर लाइफ, सो गो वाइजली. ठीक है, अब मैं आता हूं UAE पे. पहले इससे पहले हम चलते हैं, मतलब न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया का दोनों का सेम है कैप्स, दोनों का कैप्स है, प्रोसीजर भी बिल्कुल सेम है. न्यूजीलैंड जाओ या ऑस्ट्रेलिया, दैट इज सेम, सिमिलर प्रोसीजर. कैप्स एग्जाम नेम इज KAPS, कैप्स. ओके, उसके बाद मैं जाते हैं, हम जाते हैं USA पे. तो USA के लिए आप लोग एलिजिबल नहीं हो. USA डज नॉट एंटरटेन 4 इयर्स डिग्री. इफ यू वांट टू बिकम फार्मासिस्ट इन USA, देन यू हैव टू कंप्लीट 6 इयर्स ऑफ द डिग्री एट ए स्ट्रेच. सो वहां के लिए सिर्फ फार्मडी या फिर एट ए स्ट्रेच, अगर आपने बी फार्म और एम फार्मेसी प्रैक्टिस की है तो. एम फार्मेसी प्रैक्टिस और फार्माकोलॉजी, ओनली 2. अंडरस्टैंड गाइज, अगर आपने बी फार्म और एम फार्म फार्मेसी प्रैक्टिस या बी फार्म और एम फार्माकोलॉजी एट ए स्ट्रेच, मतलब बिना गैप के 6 साल में दोनों चीजें कंप्लीट किए, देन यू आर एलिजिबल फॉर USA. बी फार्म के बाद आप USA के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं. वहां पे 6 इयर्स का डिग्री इन 1 स्ट्रेच चाहिए. तो इंडियंस के लिए एक छोटा सा प्रोविजन उन्होंने चेंज किया है कि अगर आप एम फार्म कर रहे हैं तो वो भी काउंट होगा आपके बी फार्म में ही. 6 इयर्स का डिग्री हो जाएगा इफ यू आर डूइंग बोथ इन 1 स्ट्रेच इन 6 इयर्स. ओके, USA में भी लेयर्स हैं. पहला लेयर कहते हैं FPGE, उसके बाद दूसरा लेयर होता है नेपलेक्स, और उसके बाद तीसरा लेयर होता है सेम ज्यूरिसप्रूडेंस. अलग अलग स्टेट्स के लिए अलग अलग ज्यूरिसप्रूडेंस है. जैसे अगर आपको कैलिफोर्निया जाना है, अगर आपको टेक्सास जाना है, वेस्ट वर्जीनिया जाना है, वॉशिंगटन जाना है, या फिर बफेलो जाना है, या फिर मैसाचुसेट्स जाना है, ओके, मिनेसोटा जाना है, फ्लोरिडा जाना है, तो अलग अलग स्टेट्स के लिए अलग अलग एग्जाम्स होते हैं MCJE का. फर्स्ट स्टेज, सेकंड स्टेज जो FPGE और नेपलेक्स है वो सेम है, बट बाकी स्टेजेस जो है आपके डिफरेंट है. ठीक है, तो ये USA के लिए है. अब USA में एक चीज और है, वो कनाडा में भी है, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी एग्जाम. IELTS आपको कनाडा के लिए भी क्लियर करना पड़ेगा, और TOEFL आपको ऑस्ट्रेलिया के लिए भी क्लियर करना पड़ेगा. लेकिन कनाडा का TOEFL जो कनाडा के लिए जो IELTS है वो आप कभी भी क्लियर कर सकते हैं. वो 2 साल के लिए वैलिड होता है. वो आप जो है एग्जाम सारे PBC के सारे एग्जाम तीनों लेयर खत्म करने के बाद भी कर सकते हैं. वो आपको कनाडा जाने के लिए चाहिए, ना कि एग्जाम क्लियर करने के लिए. लेकिन USA में जो है एक अलग प्रोविजन है. USA में आपको फर्स्ट लेयर, जो अपना फर्स्ट लेवल है FPGE, वो और TOEFL दोनों एक साथ क्लियर करने पड़ेंगे, देन ओनली यू कैन गो टू द नेक्स्ट लेवल. द नेक्स्ट लेवल इज नेपलेक्स. गॉट माई पॉइंट? अब ये दोनों तीनों चारों कंट्री हो गए, छोटे छोटे मैंने ब्रीफ किया है बस. आप जो है पढ़ सकते हैं ज्यादा, एंड बात कर सकते हैं इस पर. हम बाद में बात करेंगे, मैं बहुत सारी क्लासेस लेता रहता हूँ. यू कैन ज्वाइन मी एनी टाइम इन माई क्लासेस. सारी क्लासेस ओपन होती है, ऑनलाइन होती है, ठीक है, और फ्री होती है. मतलब उसके लिए कोई ऐसे रेस्ट्रिक्टेड फीस वगैरह कुछ नहीं होता है. तो आप जो है मेरे यूट्यूब चैनल पर भी जाके देख सकते हैं सारी चीजें. आपको बहुत सारी चीजें जो आपके काम की फ्री मिल जाएंगी. और बाद में मैं अभी एक पूरा सीरीज करियर ऑप्शन का स्टार्ट कर रहा है. ओके, जतिन पूछ रहा है ऑस्ट्रेलिया के लिए फिर से. ओके, बी फार्मेसी डिग्री इज एनफ फॉर ऑस्ट्रेलिया. यस, ऑस्ट्रेलिया के लिए बी फार्मेसी डिग्री एनएफ है. जतिन और आकाश, यस, बी फार्म के बाद जा सकते हैं. कनाडा भी बी फार्म के बाद जा सकते हैं. UAE भी कनाडा, मतलब जो दुबई अबू धाबी, वो भी बी फार्म के बाद जा सकते हैं. बट ओनली USA आपको 6 इयर्स का डिग्री चाहिए एट ए स्ट्रेच.
ठीक है। अभी हम जो है और ऑस्ट्रेलिया के बारे में थोड़ा सा और बता दूं क्योंकि पूछ रहे हैं, तो ऑस्ट्रेलिया का एग्जाम होता है KAPS। सबसे पहले आपको वेरिफिकेशन कराना होता है डॉक्यूमेंट्स का, ऑनलाइन सारे डॉक्यूमेंट्स भेज दो, मतलब स्कैन कॉपी, सारे वेरिफिकेशन हो जाएगा, उसके बाद दे विल अलाउ यू टू गो फॉर एग्जाम, कैप्स का एग्जाम। कैप्स का एग्जाम दो पार्ट्स में होता है, लेकिन एक ही दिन में होता है, एक मॉर्निंग में एक आफ्टरनून सेशन में। एंड वंस यू क्लियर दैट एग्जाम यू हैव टू गो फॉर इंटर्नशिप। लाइसेंस बिना इंटर्नशिप के नहीं मिलता है, तो आपको 6 महीने की इंटर्नशिप, मतलब 600 घंटे की इंटर्नशिप जाना पड़ता है, वो यूजुअली 4 से 6 महीने ही लगते हैं उसमें। तो जाके कोई भी फार्मेसी शॉप पे, जो रजिस्टर्ड फार्मेसी शॉप होती है ऑस्ट्रेलिया की, वहां पे आप इंटर्नशिप कर सकते हैं, किसी हॉस्पिटल में भी कर सकते हैं, हॉस्पिटल में यूजुअली नहीं होती है, यूजुअली फार्मेसी शॉप पे होती है। तो एक चीज है यहाँ पे, अगर आप 6 महीने 600 घंटे की इंटर्नशिप करने के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, तो इट डिपेंड्स कि मालिक कैसा है आपका, फार्मेसी ओनर कैसा है। इफ दे आर काइंड एनफ दे विल पे यू फॉर योर इंटर्नशिप, If they are not kind enough, they will not pay you. So, आपको सारा खर्चा मे भी अपनी जेब से भी भरना पड़ सकता है भाई वहां रहने का, 4 से 6 महीने। ऐसा मैंने कई लोगों के साथ देखा है, बिकॉज दे चोज द रॉन्ग यू नो फार्मेसीज। अच्छी फार्मेसीज हैं, जो अच्छे मालिक हैं, अच्छे लोग होते हैं, जो दे विल पे यू लेस, मे बी यू नो $10 पर घंटे पे करेंगे या $15 पर घंटे पे करेंगे, बट दे विल पे यू फॉर योर एक्सपेंसिस, एटलीस्ट दे विल टेक केयर ऑफ योर एक्सपेंसिस। बट फ्यू पीपल यू नो इन इंडिया ऑल्सो, सब जगह होते हैं, तो दे मे नॉट पे यू, बट ये आपकी गर्ज है, इट इज फॉर यू, यू नीड इट, सो यू मे हैव टू पे for your expenses by yourself. So you have to work for them freely and they will give you the certificate, internship certificate after 6 hours. I mean 600 hours. Right? So ye to hai, har jagah hai ye. US mein bhi hai. US mein jo hai, matlab jab tum NAPLEX clear kar loge, NAPLEX ke baad aapko 1000 to 1500 hours ka internship karna padega, uske baad MCJE dena padta hai. Theek hai, to wahan pe bhi yahi hai. Matlab pehle FPJE, NAPLEX, fir internship, fir jurisprudence and then you will get the license in USA. Canada mein internship ka koi chakkar nahi hai. कनाडा में सिर्फ एग्जामिनेशन है, इंटर्नशिप का कोई चक्कर नहीं है, लेकिन कनाडा का एग्जाम थोड़ा सा टफ होता है। नाउ अभी मैं बताऊं सबसे आसान तरीके पे, वो है यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट। तो यूनाइटेड अरब एमिरेट में 7 कंट्री हैं, एक दुबई, एक अबू धाबी और 5 और, हम ऐसे डिवाइड करते हैं उसको, दुबई अलग, अबू धाबी अलग और 5 और वो सारे अलग। तो दुबई के लिए एग्जाम जो होता है उसको कहते हैं हम DHA, दुबई हेल्थ अथॉरिटी एग्जाम, ठीक है, वो इंडिया में कर सकते हैं, इंडिया से दे सकते हैं, और आपको सीधे एग्जाम क्लियर करना है बस, और कुछ नहीं, ठीक है। ऐसे ही अबू धाबी के लिए होता है HAAD, हेल्थ अथॉरिटी ऑफ अबू धाबी, हाद एग्जाम का नाम है HAAD, हाद, ठीक है। और बाकी 5 के लिए एक एग्जाम होता है, दैट इज MOH, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ऑफ अबू धाबी, आई मीन सॉरी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ऑफ यूनाइटेड अरब अमीरेट्स, MOH। सो अबू धाबी के लिए हेड, दुबई के लिए DHA और बाकी 5 कंट्रीज के लिए MOH। इनमें सबसे ज्यादा हार्ड जो होता है, हार्ड और टफ जो होता है, वो होता है अबू धाबी के लिए HAAD, उसके बाद दुबई के लिए, उसके बाद बाकी 5 स्टेट्स के लिए, मतलब बाकी 5 कंट्रीज के लिए, ठीक है। और सैलरी इज गुड, सैलरी स्टार्ट फ्रॉम 1 lakh to 2 lakh INR इन दुबई और अबू धाबी और एनी वेयर यू नो इन दीज कंट्रीज। तो आप अगर वहां जाना है तो वहां भी जा सकते हैं, यहाँ पे आपकी लाइफ स्टाइल भी अच्छी होगी और मतलब जो व्हाट वी से के क्या बोलते हैं यार उसको, मैं भूल गया हूँ अभी, और सैलरी इज गुड डेफिनेटली और लाइफ स्टाइल भी ठीक है, और उसके साथ साथ जो है इंडिया से तो मतलब चीजें थोड़ी सी बेहतर ही होती है और आसान भी है, कोई इसमें इतना इशू है नहीं, राइट। और उसके बाद लेकिन यहाँ पे एक कैच है, दुबई, अबू धाबी या यूएई के लिए आपके पास 2 साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है, बी फार्म के बाद या फिर डी फार्म के बाद, बी फार्म के बाद या फिर फार्म डी के बाद, आपने कुछ भी किया है, बी फार्म भी और फार्म डी भी चाहे कुछ भी किया है, उसके बाद एडिशनल 2 साल का एक्सपीरियंस होना जरूरी है, आप तभी यूएई का एग्जामिनेशन दे सकते हैं। लाइक एग्जामिनेशन देने से पहले आपको बी फार्म कंप्लीट करना है, उसके बाद 2 साल आपको या तो फार्मेसी में, किसी भी फार्मेसी में 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए या फिर किसी भी हॉस्पिटल में 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यू विल नॉट सर्वाइव अदरवाइज, आई मीन यू कैन नॉट, यू विल नॉट बी अलाउड टू गिव द एग्जाम। एग्जाम से पहले एक्सपीरियंस का प्रोसीजर ना तो कैनेडा में था, ना ही एक्सपीरियंस यूएसए में चाहिए, ना ही ऑस्ट्रेलिया में चाहिए, ना ही न्यूजीलैंड में चाहिए। बट अगर आप यूएई के लिए सोच रहे हैं तो यू नीड टू हैव 2 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इमीडिएट आफ्टर योर बी फार्म और बी फार्म और फार्म डी कुछ भी है, एम फार्म काउंट नहीं होता है, ठीक है, इसमें एम फार्म काउंट नहीं होता है और फार्म डी कर रखी है तो इंटर्नशिप भी काउंट नहीं होता है,
you have to do 2 years exclusive experience either in the pharmacy or in the hospital. Got my point, guys? So I hope it is very clear for all of you. ठीक है, इंटरनेशनल फार्मेसी लाइसेंसिंग एग्जाम क्लियर हो गया अभी, मतलब छोटा मोटा ऊपर ऊपर से पूरा नहीं कर सकते, बट आई थिंक यू हैव द नॉलेज. अभी आप पढ़ सकते हैं, अभी आप वीडियोस देख सकते हैं, अभी आप इसके बारे में और सर्च कर सकते हैं. मेरा काम है यहाँ पे आपको रास्ता दिखाना. ठीक है, और अगर कोई और एग्जाम, कोई और इसमें क्वेश्चन है तो यू कैन जस्ट आस्क मी द क्वेश्चन. ठीक है, उसके बाद आता है, हाँ मैं बाद में मेरे कॉन्टेक्ट नंबर्स में शेयर करता हूँ, बाद में वी कैन डिस्कस दैट. ओके, फिर तीसरा आता है एंटरप्रेन्योरशिप. जैसे लोग बोल रहे हैं बिजनेस के लिए, सो बिजनेस और एंटरप्रेन्योरशिप तो यार बहुत सारी चीजें हैं. सबसे मेन चीज तो है आप यार, मतलब आइदर यू कैन गो फॉर यू नो फार्मेसी, अपना फार्मेसी शॉप, केमिस्ट शॉप खोल लो, उसके बाद उसमें फार्मास्यूटिकल सर्विसेज खोल दो, एडिशनली फार्मास्यूटिकल सर्विसेज, मतलब जो भी आपका ब्लड प्रेशर चेक है, आपका शुगर चेक है, आपका पेशेंट काउंसिल है, आप कुछ भी कर सकते हैं उसमें, बहुत सारी चीजें एड ऑन कर सकते हैं. राइट, उसके बाद जो है अगर आपको करना है तो मतलब ये जो फार्मेसी शॉप रिटेल ही नहीं होती है, रिटेल भी होती है, होलसेल भी होती है, मल्टीपल चीजें हैं. मैन्युफैक्चरिंग में जा सकते हैं, अगर आपके पास पैसा है तो एक छोटा सा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट डाल दो. यू नो बड़ी बड़ी कंपनियां जो होती हैं, मैन्युफैक्चरिंग प्लांट कैसे होते हैं आपने कभी देखा है कोई? सपोज मैं बात कर रहा हूँ मैनकाइंड की, बात कर रहा हूँ मैनकाइंड के बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, बहुत सारे. मैनकाइंड तो नंबर वन इंडिया की कंपनी है. मैनकाइंड के बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो एक एक घर में बने हुए, एक एक कमरे की कंपनी में बने हुए हैं. दैट इज इफ यू सी द बोटल्स, इफ यू सी द मेडिसिन का बोटल और यू नो कॉस्मेटिक्स के बोटल प्रॉपरली, उस पर लिखा होता है मैन्युफैक्चर्ड बाय समथिंग एल्स एंड मार्केटेड बाय मैनकाइंड. तो वो जो मैन्युफैक्चरर है ना, मैन्युफैक्चरर, आपको डेफिनेटली जो मतलब रूल्स रेगुलेशंस और जितने सारे जीसीपी गाइडलाइंस और जीएस जो हमारे जीएमपी गाइडलाइंस है वो फॉलो करने पड़ते हैं हर किसी को. बट आप एक छोटे से कमरे में भी अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्टार्ट कर सकते हैं, आप एक छोटे से घर में भी अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्टार्ट कर सकते हैं. यू गॉट दैट? और उसका, उसके ऊपर लेबलिंग मार्केटिंग का कॉन्ट्रैक्ट रखिए किसी बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन से, लाइक मैनकाइंड, सिप्ला, सन फार्मा, सबसे, सब कराते हैं. पहले बद्दी हब था मैन्युफैक्चरिंग का, अभी लाइक अब तो हर जगह है, गोवा है, देहरादून है, सब जगह, अब तो हर हर स्टेट में है. तो कहीं भी कोई भी अपना मैन्युफैक्चरिंग का प्लांट लगा सकता है, छोटे से लेके बड़ा सा, छोटा सा एक कमरे से स्टार्ट कर सकता है. यू कैन स्टार्ट योर कंपनी, मैन्युफैक्चरिंग कंपनी, थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी फ्रॉम योर वन रूम एज वेल. तो एंटरप्रेन्योरशिप आप कुछ भी कर सकते हैं. और अगर आपके स्पेशल इंटरेस्ट हैं, स्पेशल इंटरेस्ट लाइक अगर आपको यू नो एजुकेशन में इंटरेस्ट है तो एजुकेशन एडटेक बना दीजिए, अगर आपको मतलब एआई में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में है तो आप हेल्थ केयर में चले जाइए. और आपको एंटरप्रेन्योरशिप के लिए तो बहुत रास्ते हैं. उसके लिए मैं सिंपल एक चीज कहूंगा कि उसके लिए आपको एम्पेथाइज करना पड़ेगा. एम्पेथाइज इज द प्रोसीजर, हम कहते हैं ना सिंपेथाइज और एम्पेथाइज. एम्पेथाइज जो है यहाँ पे एक होता है प्रोसेस डेवलपमेंट. व्हेन यू वांट टू डू सम बिजनेस देयर इज अ प्रोसीजर. That procedure is called as prototype designing or you know process development. So process development का पहला stage मैं आपको बताऊंगा, that is empathize. कैसे आप business start कर सकते हैं? So empathize करो. Empathize करना मतलब अपने चारों तरफ देखो क्या problems चल रही है. सबसे पहले सिर्फ problems को identify करो. Problems को identify करो market में. Market मतलब this world is market. Your family is your what we say. Look at from that view कि भाई हाँ ये मेरे कस्टमर्स हैं, मैं यहाँ से बिजनेस का आइडिया ढूंढ रहा हूँ. ठीक है, आपके पड़ोसी आपके कस्टमर्स है, कोई भी रास्ते चलता हुआ इंसान आपका कस्टमर है. कस्टमर मतलब ऐसे कस्टमर नहीं, मतलब जहां से तुम्हें आइडिया मिल रहा है, यू नो कहीं से भी, लाइक इसको ये प्रॉब्लम है तो इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है. यू हैव टू एम्पेथाइज द प्रॉब्लम. प्रॉब्लम को लिस्ट करो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, सबसे छोटी प्रॉब्लम क्या है, उसमें से कौन सी प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हो. उसके लिए मल्टीपल सॉल्यूशंस को लिस्ट डाउन करो, फिर सॉल्यूशंस को फिजिबिलिटी चेक करो, कौन सा सॉल्यूशन सबसे बेटर है, सबसे फेजेबल है. बेटर तो बहुत सारे होंगे लेकिन आप कर पाओगे या नहीं, दैट इज आल्सो इंपॉर्टेंट. राइट, फिजिबिलिटी इज इंपॉर्टेंट. अगर वो फिजिबल नहीं है तो आप कर ही नहीं पाओगे ना. राइट, अगर वो फिजिबल नहीं है तो आप कैसे करोगे. तो आप पहले एम्पेथाइज करो, आइडेंटिफाई करो, प्रॉब्लम लिस्ट डाउन करो. उसको बोलते हैं मतलब जो हमारा प्रॉब्लम लिस्ट डाउन कर लिया आपने, उसके बाद फिर आप आ सकते हैं उस पर अपने सॉल्यूशन पे. सॉल्यूशन का प्रोटोटाइप बनाओ, फिर उसको मार्केट रिसर्च करो, ट्रायल पे डालो. तो एंटरप्रेन्योरशिप का बहुत बड़ा आइडिया है, बट एंटरप्रेन्योरशिप कैन बी डन इन एनी एरिया.
अरे यार हॉस्पिटल जितने सारे के सारे डॉक्टर्स थोड़ी चलाते हैं, कॉलेजेस जो है सारे के सारे पीएचडी थोड़ी चलाते हैं, पढ़े लिखे इंसान थोड़ी चलाते हैं, पॉलिटिशियंस चलाते हैं। तो बिजनेस तो कोई भी कुछ भी कर सकता है। इफ यू हैव एन आइडिया, इफ यू एम्पथाइज द आइडिया, इफ यू एम्पथाइज द प्रॉब्लम, यू कैन लिस्ट डाउन, चेक द मोस्ट फिजिबल सॉल्यूशन एंड गो फॉर इट गाइस, गो फॉर इट। ठीक है, एंटरप्रेन्योरशिप आप कहीं भी कर सकते हैं। बी फार्म के लिए मैंने आपको बताया, जैसे फार्मेसी शॉप है, फार्मेसी के साथ साथ फार्मास्यूटिकल केयर सर्विसेज है, और अपना खुद का रिटेल सर्विस, होलसेलर सर्विस आपके पास। फिर मैं आपको बाद में बताऊंगा ये बहुत सारी चीजें बिजनेस में क्या क्या कर सकते हैं। एडटेक है, एआई है, और थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग है, बहुत सारी चीजें, बहुत सारी चीजें कर सकते हैं एंटरप्रेन्योरशिप, कुछ भी कर सकते हैं मतलब। ठीक है, उसके बाद है जॉब और करियर। जॉब और करियर मैं आपको बाद में, मेरे पास पूरा स्लाइड है जॉब करियर के लिए। ठीक है, तो लेट्स गो टू नेक्स्ट। ओके, सम क्वेश्चन इज देयर, व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ बीएससी इन केमिस्ट्री ऑनर्स विद बी फार्मेसी? ओह नो, बीएससी विद, व्हाई गो टू बीएससी अगेन आफ्टर बी फार्मेसी? मतलब बीएससी के साथ साथ बी फार्मेसी कर रहे हो तो ठीक है, बट बी फार्म के बाद तो बीएससी जाना फिर ठीक नहीं है चांद। ओके, इफ यू आर बी फार्मेसी एंड बीएससी, देन ओके। मैंने भी बीएससी की थी यार बी फार्मेसी से पहले, बट दो साल के बाद मैंने, तीसरी साल फिर जब मैंने बी फार्म स्टार्ट की थी, क्योंकि वो दो साल में प्रिपेयर कर रहा था यू नो मेडिकल के लिए, तो तब मैंने वो बीएससी की थी, और वो मतलब एडिशनली हो गई बीएससी, तीन साल की बीएससी बॉटनी ऑनर्स मेरा। तो अगर बीएससी ऑनर्स किया हुआ है किसी चीज में और बी फार्म किया हुआ है, तो उसका एडिशनल बेनिफिट तो मिलेंगे ही। यू कैन गो फॉर एनालिटिकल केमिस्ट्री, यू कैन गो फॉर यू नो फार्मास्यूटिक्स, तो उसके डेफिनेटली बेनिफिट जो है इंडस्ट्री में, आरएनडी में और मैन्युफैक्चरिंग में मिलेंगे। ओके, यू आर ग्रेजुएटेड इन बीएससी केमिस्ट्री ऑनर्स, हाँ इसके बेनिफिट मिलेंगे बीएससी के बाद डेफिनेटली। ठीक है, ग्रेट, परफेक्ट। ओके, तो चलिए अभी नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, वैल्यू एडिशन। अब मैं आपको कुछ ऐसे बहुत सारे बढ़िया बढ़िया ऑप्शंस बताता हूँ जहां पे आप जा सकते हैं, जो आपने मुझे तो नहीं बताए भाई, आपने मुझे नहीं बताया कि जॉब और करियर में आप कहां जा सकते हैं। ठीक है, अब मैं पहले आपको बताता हूँ कि व्हाट इज वैल्यू एडिशन। सी सपोज, आई गिव यू एन एग्जांपल, यू टेल मी देन, ओके दिस इज अ क्वेश्चन फॉर यू, मुझे मेडिकल राइटिंग करनी है, मेरी कंपनी में मेडिकल राइटिंग टीम है पूरी, अब मुझे दो मेडिकल राइटर्स हायर करने हैं। ठीक है, मुझे दो मेडिकल राइटर्स हायर करने हैं, एक बंदा जो है आप में से कोई भी एक बी फार्म की डिग्री के साथ आ रहा है, एलिजिबिलिटी मेरी बी फार्म है, एलिजिबिलिटी मेरी बी फार्म है मेडिकल राइटर के लिए, राइट, गॉट इट। अब मैंने आपको बुलाया, अपना सी सब ठीक है, सो इंटरनेट डिवाइस ऑफ हो गई थी एक सेकंड के लिए, आई एम सो सॉरी। अभी एम आई ऑडिबल गाइज नाउ, कैन समवन कंफर्म प्लीज? यस सर। ओके ग्रेट, थैंक यू जतिन, थैंक यू। यस सर, थैंक यू। तो अभी जो है हम बात कर रहे थे, जैसे मेरे यहाँ पे दो वैकेंसी है अभी मेडिकल राइटिंग की, उसका एलिजिबिलिटी है बी फार्म। तो आप में से सपोज आकाश है, मेरे पास आया बी फार्म के डॉक्यूमेंट्स लेके, सर मैंने बी फार्म किया है एंड आई एम वेरी मच एलिजिबल फॉर योर जॉब, मेडिकल राइटिंग जॉब, परफेक्ट है। देन अभी सोचो मैंने देवराज को बुलाया, भाई देवराज व्हाट डू यू हैव इन योर बकेट? सो देवराज इज टेलिंग मी, सर मेडिकल राइटिंग के लिए मेरे पास, मैंने बी फार्म भी की है, और जब मैं बी फार्म फोर्थ ईयर में था तो मैंने ना एक 3 महीने का मेडिकल राइटिंग में सर्टिफिकेट कोर्स भी किया हुआ है। समझ रहे हो कि मैंने बी फार्म तो किया ही है सर, लेकिन जब मैं बी फार्म फाइनल ईयर में था तो मैंने जो है एक वैल्यू एडिशन, वैल्यू एडिट कोर्स कर लिया है। तो टेल मी हुम आई विल गेट, हुम आई विल हायर, आई विल डेफिनेटली हायर देवराज बिकॉज ही हैज एडिशनल नॉलेज, राइट, ही हैज एडिशनल नॉलेज ऑफ मेडिकल राइटिंग, व्हाट इज एक्चुअली आई एम लुकिंग फॉर। मुझे मेडिकल राइटिंग का बंदा चाहिए, मेरे पास बी फार्म तो है ही है, ये तो मेरी बेसिक एलिजिबिलिटी है कि अगर कोई नहीं मिलेगा तो मुझे बी फार्म तो लेना ही पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे देवराज के पास में एडिशनल 3 महीने का सर्टिफिकेट कोर्स किया हुआ है इसने, तो देवराज हैज दैट
कि भाई सर मैंने जो है मेडिकल राइटिंग में कोर्स किया हुआ है, आई नो अबाउट मेडिकल राइटिंग, हाउ टू डू इट, सो मुझे देवराज को ट्रेन करने की जरूरत नहीं है ज्यादा, एंड आई विल गेट द प्रिपेयर्ड पर्सन फॉर माई कंपनी. सो दैट इज कॉल्ड एज वैल्यू एडिशन. वैल्यू एडिशन मतलब आउट ऑफ द करिकुलम लर्निंग्स गाइस, आउट ऑफ द करिकुलम लर्निंग्स. And I'm telling you guys that, you know, आपको नहीं पता होगा शायद बहुत सारे लोगों को, या आपको पता भी हो, because students usually do not care or do not, you know, have the knowledge about government policies. But government has launched the new education policies in 2019, revised in 2021, NEP 2019-21. ठीक है? So those NEPs, जो new education policies हैं, they are clearly stating that everyone must have some skill development course, some value added courses. We call them VAC, value added courses, VAC. Because, see, ek main example deta hu aapko yahan pe, you will be agreed to me. Diploma in pharmacy, D-Pharm to everyone knows, right? D-Pharm ka syllabus, jo aaj se 30 saal pehle 1991 mein jo syllabus banaya tha, the people were reading and studying the same D-Pharm syllabus for 30 years. Wo D-Pharm ka syllabus ab jaake revise hua hai after 30 years. 30 years mein duniya kitni aage nikal chuki hai, kitne development ho chuke hain pharmacy industry mein, har kisi mein abhi pharma 4.0 chal raha hai, matlab there is a huge difference in 30 years. But students were still studying the books which were, you know, based on the syllabus which was designed in 1991, mere birth ke time pe, socho. So that's why government has added this into the NEPs, not because of the doctor of pharmacy, not because of the diploma in pharmacy. I think aapka B-Pharm syllabus bhi mujhe nahi pata, bhi ek baar recently change hua hai, uske pehle 10 ya 12 saal pehle change hua tha. PharmD ka syllabus abhi tak change nahi hua hai. 2008 India has come up with PharmD, Doctor of Pharmacy, and since 2008 there are no revisions in PharmD syllabus. तो आप जो है वो बहुत पुराना पढ़ रहे हैं मेरे दोस्त, बहुत पुराना पढ़ रहे हैं. इसलिए आपको upgrade करने के लिए, आपको अपनी knowledge बढ़ाने के लिए, you have to go for value addition. Okay, you have to go for value addition. तुमको कुछ नहीं पता है, मैं बोल रहा हूँ कि if you are studying clinical research from the books, you are studying 10 years back clinical research. अगर अभी पढ़ना है तो वैल्यू एडिशन में जाओ, गो फॉर क्लिनिकल रिसर्च सर्टिफिकेट कोर्सेज विच आर लेटेस्ट, जिनमें जीएमपी, जिनमें जीसीपी, ICH-6 गाइडलाइंस पढ़ाई जाती हैं, रिवीजन 2 पढ़ाया जाता है जिनमें, बिकॉज दीज गाइडलाइंस आर अपडेटिंग एवरी ईयर, बट योर सिलेबस इज नॉट. इसलिए वैल्यू एडिशन इज वेरी इंपॉर्टेंट इफ यू वॉन्ट टू गो फॉर इट. नाउ मैं बताता हूँ आपको कहाँ कहाँ पे वैल्यू एडिशन की जरूरत है और कहाँ कहाँ पे आप कर सकते हैं. देखिए ये सारे जॉब जो यहाँ पे लिस्टेड हैं, ये सारे जॉब आप बी फार्म के इमीडिएट बाद स्टार्ट कर सकते हैं. बी फार्म के इमीडिएट बाद आप फार्माकोविजिलेंस ड्रग सेफ्टी में जा सकते हैं. यू कैन गो फॉर मेडिकल एंड साइंटिफिक राइटिंग, यू कैन गो फॉर एनालिटिकल सॉफ्टवेयर लाइक सेस और यू नो प्रिज्म और SPSS और यू नो जो हमारे फार्माकोविजिलेंस के सॉफ्टवेयर होते हैं जितने भी, यू नो, एंड देन ड्रग डेवलपमेंट में जा सकते हैं आप, राइट right? क्लिनिकल रिसर्च में जा सकते हैं, क्लिनिकल डेटा मैनेजमेंट में जा सकते हैं और स्पेसिफिक फेलोशिप्स के लिए जा सकते हैं. अगर आपको हॉस्पिटल में इंटरेस्ट है तो आप कैंसर की, यू नो, लाइक ऑन्कोलॉजी का फेलोशिप जाइए, फार्मास्यूटिक्स का, फार्माको इकोनॉमिक्स का, किसी भी फेलोशिप में जाइए. यू कैन गो फॉर दोज फेलोशिप्स एज वेल. सो दिस इज कॉल्ड वैल्यू एडिशन. व्हाई आई एम टेलिंग यू, सी, बी फार्म के बाद यू आर मोस्ट एलिजिबल टू ज्वाइन फार्माकोविजिलेंस इन एनी कंपनी. इन एनी कंपनी यू कैन गो फॉर फार्माकोविजिलेंस एसोसिएट. आप अपना करियर बी फार्म के इमीडिएट बाद, अगर एम फार्म कर रहे हैं वो सब कर रहे हैं, वो एडिशनल है, बेहतरीन है, लेकिन अगर आपको बी फार्म के बाद डायरेक्ट ज्वाइन करना है तो यू कैन ज्वाइन फार्माकोविजिलेंस एंड ड्रग सेफ्टी एज फार्माकोविजिलेंस एसोसिएट. और उसके बाद प्रमोशन आप कहीं तक भी जा सकते हैं. यू कैन बी द हेड ऑफ द कंपनी, वीपी ऑफ द कंपनी, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द कंपनी. सिंपल सेम थिंग मेडिकल राइटिंग में है. मेडिकल राइटिंग की अलग अलग कंपनियां हैं, सारे केपीओज जो हैं, सारे के सारे जो सीआरओज हैं, सब में फार्माकोविजिलेंस मेडिकल राइटिंग होती है. मेडिकल राइटिंग का तो अपना काइनेप्स, पेरेक्सल, सारी की सारी कंपनियां मेडिकल राइटिंग की हैं, टॉप कंपनीज, और हर कंपनी में मेडिकल राइटिंग टीम होती है. मेडिकल राइटिंग टीम भी ऐसे नहीं कि उसमें मेडिकल
राइटर्स पर छोटे लेवल पे, मेडिकल राइटर्स एसोसिएट से स्टार्ट होके यू कैन बी द प्रेसिडेंट ऑफ द कंपनी, यू कैन बी यू नो वन ऑफ द सीनियर वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द कंपनी और यू नो एनीथिंग. मेडिकल कोडिंग है, एब्सोल्युटली मेडिकल कोडिंग है, तो मेडिकल कोडिंग में जा सकते हैं आप, मेडिकल कोडिंग में भी कहीं भी जा सकते हैं आप, आपके प्रमोशंस होते हैं. यहाँ पे वो रेस्ट्रिक्शन नहीं है, देयर इज नो रेस्ट्रिक्शन एट ऑल. यू कैन गो टू ड्रग रेगुलेटरी अफेयर्स, एग्जैक्टली यू कैन गो टू ड्रग रेगुलेटरी अफेयर्स, यू कैन गो टू एनालिटिकल सॉफ्टवेयर्स, क्लिनिकल रिसर्च. क्लिनिकल रिसर्च में तो देखिए क्लिनिकल रिसर्च में क्या क्या होता है, क्लिनिकल रिसर्च में क्लिनिकल डेटा मैनेजमेंट होता है, साइट मैनेजमेंट होता है, सीआरएस होते हैं, क्लिनिकल रिसर्च एसोसिएट्स होते हैं, क्लिनिकल डेटा मैनेजर होते हैं, प्रोडक्ट मैनेजर होते हैं, पूरा क्लिनिकल ट्रायल मैनेजर होते हैं, उसके बाद डायरेक्टर्स होते हैं, क्लिनिकल ट्रायल डायरेक्टर्स होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं, क्लिनिकल रिसर्च एसोसिएट होते हैं, और जो क्या बोलते हैं उनको, सबसे सबसे जो स्टार्टिंग लेवल होता है वो होता है आपका जो क्लिनिकल रिसर्च एसोसिएट और यू नो रिसर्च एसोसिएट्स होते हैं, ठीक है, या रिसर्च असिस्टेंट्स होते हैं. वहां से स्टार्ट करके क्लिनिकल रिसर्च के आप किसी भी लेवल तक जा सकते हैं, ठीक है. सीडीएम, सीडीएम इज अ पार्ट ऑफ क्लिनिकल रिसर्च, क्लिनिकल डेटा मैनेजमेंट, और ड्रग रेगुलेटरी अफेयर्स है, मेडिकल कोडिंग है, और बहुत सारी चीजें हैं जो मैंने लिस्ट डाउन नहीं की है. दीज यू कैन डू इमीडिएट आफ्टर बी फार्म, बट इसके लिए क्या चाहिए आपको, इसके लिए चाहिए वैल्यू एडिशन. सी ये सब चीजें आप पढ़ोगे छोटा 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 अपने सिलेबस में, बट यू डोंट नो what's exactly going on in the industry, what exactly going on in the guidelines, you don't know that, right? So, apne aapko upgrade karne ke liye, you have to go for value addition. Value addition is like, aapko short term course kar sakte hain, 3 mahine ka, 4 mahine ka, 6 mahine ka, 1 saal ka koi diploma kar lijiye, PG diploma kar lijiye, kuch bhi. Value addition could be MBA also, value addition could be 6 months, matlab value addition bada degrees nahi hoti hain, degrees are higher education, but value addition is like, 3 महीने से 1 साल का कोई भी डिप्लोमा डिग्री डिप्लोमा या कोई भी शॉर्ट टर्म कोर्स लॉन्ग टर्म कोर्स कुछ भी क्रैश कोर्स जो कि आपकी नॉलेज में इजाफा करेगा. जो आपको सिलेबस पढ़ते हैं ना वो उससे हटके आउट ऑफ द करिकुलम द प्रैक्टिकल लर्निंग वी कॉल इट एक्सपीरियंशियल लर्निंग, वी कॉल इट एक्सपीरियंशियल लर्निंग, ठीक है. एक्सपीरियंशियल लर्निंग देगा वो आपको वैल्यू एडिशन जो होगा. सो अगर आप इंटरेस्टेड हैं Go for it, go for value addition. 3 महीने का, 4 महीने का, 6 महीने का, 1 साल का कोर्स करिए, कुछ आपको value add करेगा, and then you go for it. आपको जरूरत नहीं है कि आपको भाई मतलब definitely अगर M.Pharm PhD कर रहे हैं तो आपके academics में बहुत सारे रास्ते खुल जाते हैं, सैलरी भी स्टार्टिंग अच्छी होती है, बट अगर आपको B.Pharm के बाद ही स्टार्ट करना है then go for value addition. And एक और बहुत अच्छी चीज है value addition में, you know guys, value addition जो है सिर्फ आप degree completion के बाद ही नहीं कर सकते, अगर आप थर्ड ईयर में हैं तो भी कर सकते हैं, फोर्थ ईयर में है तो भी कर सकते हैं. दीज कोर्सेज शॉर्ट टर्म टू लॉन्ग टर्म कोर्सेज ये आप बी फार्मा करते करते भी कर सकते हैं. इंस्टेड ये मतलब डिग्री नहीं है ना तो आपको डिग्री की जरूरत ही नहीं पड़ेगी कंप्लीट होने के बाद. 3 महीने के 6 महीने के सर्टिफिकेट कोर्सेज जो है मैं बता रहा हूँ, जब मैं फार्मडी फोर्थ ईयर फिफ्थ ईयर में था यू डोंट बिलीव मैंने 54 कोर्सेज किए थे कोर्स राशि 54 कोर्सेज कोर्स राशि किए थे और सब बहुत सारी नॉलेज थी क्लिनिकल रिसर्च की, साइकेट्री की, ये वो कार्डियोलॉजी की, सारे हार्ट फेलियर में रिसर्च, ये रिसर्च वो रिसर्च, क्लिनिकल रिसर्च, पता नहीं क्या क्या सब कर डाला मैंने. व्हेन आई वाज इन फोर्थ ईयर एंड फिफ्थ ईयर ऑफ फार्मडी, मतलब जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर हमारा होता है, उसमें मैंने 54 कोर्सेज किए थे वैल्यू एडिशन के लिए. और फिर जब मैंने PhD स्टार्ट किया देन आई वेंट टू अमेरिका USA फॉर you know, global heart failure का course करने के लिए, because मुझे heart failure सीखना था, I'm not the medical guy. तो इसको कहते हैं value addition. Value addition is always useful. अगर आप company में जाओगे तो company भी आपको हमेशा poke करती रहेगी. Go for this training, go for this training, go for this guidelines, go for this conference. What is that? That is also value addition. So value addition is important. अगर आप B.Pharm हो, third year में हो, fourth year में हो, go for three months, 6 months, 4 months courses. And add the value to your CV, to your career. Okay, guys? I hope it is clear, everyone. ठीक है, सब ठीक है? All good? Till now, any questions? कोई question, guys, अभी तक? मेरे लिए? Okay, fine. Then I'll go to the last two slides. आउट ऑफ द बैक बॉक्स करियर ऑप्शंस ये देखिए, ये जो है आप बी फार्म के बाद ये सब भी कर सकते हैं, आपने सोचा ही नहीं होगा, ठीक है, ये आपने सोचा भी नहीं होगा कि भाई ये मैंने हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन तो आपके साथ शेयर कर लिया है, आपके साथ बता दिया है कि आप MBA कर सकते हैं, MBA के बाद यू नो आप हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन में भी जा सकते हैं अगर आपको जाना है तो. देन उसके बाद है मेडिकल लाइजन और एडवाइजर. मेडिकल लाइजन एडवाइजर आप डेफिनेटली बी फार्म के बाद इमीडिएटली नहीं जा सकते,
ठीक है, बी फार्म के बाद इमीडिएटली आप मेडिकल लाइजन और मेडिकल एडवाइजर नहीं बन सकते हैं, उसके लिए आइदर यू शुड हैव द फार्मेसी प्रैक्टिस एम फार्म और फार्म डी, फार्मेसी प्रैक्टिस एम फार्म और फार्मेसी प्रैक्टिस फार्म डी, बट मेडिकल लाइजन की जॉब जो है उसकी स्टार्टिंग 1,00,000 रुपए से 80,000 रुपए से होती है महीने की, ठीक है, अगर आप एम फार्म फार्मेसी प्रैक्टिस हैं। अगर आप पीएच मतलब फार्म डी हैं तो मेडिकल लाइजन और मेडिकल एडवाइजर की जॉब की सैलरी जो है 80,000 से ज्यादा होती है स्टार्टिंग 1,00,000 की, और डायरेक्ट कर सकते हैं आप ज्वाइन। बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स हैं जो मेडिकल लाइजन लाइजन काम कर रहे हैं, उसके लिए आपको क्यों चाहिए फार्माकोलॉजी, मतलब एम फार्म फार्माकोलॉजी, फार्माकोलॉजी भी काउंट होती है एम फार्म फार्माकोलॉजी, व्हेन आई एम टॉकिंग अबाउट फार्मेसी प्रैक्टिस दैट मींस फार्मेसी प्रैक्टिस एंड एम फार्म फार्माकोलॉजी, ठीक है। तो क्यों अकाउंट होती है, क्योंकि यू पीपल हैव द नॉलेज ऑफ फार्माकोडायनामिक्स, यू पीपल हैव द नॉलेज ऑफ द बॉडी, यू पीपल हैव द नॉलेज ऑफ डिजीज, यू पीपल हैव द नॉलेज ऑफ ड्रग्स, आपको सब नॉलेज है अगर आप फार्मडी है, एम फार्म फार्माकोलॉजी या एम फार्म फार्मेसी प्रैक्टिस है, तो आपने क्लिनिकल सिनेरियो में प्रैक्टिस की है, आपने फार्मेसी को एक्चुअल पेशेंट्स में प्रैक्टिस किया है हॉस्पिटल में, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ यू, गॉट माय पॉइंट गाइस। सो इसीलिए मेडिकल लाइजन और एडवाइजर की जॉब बहुत अच्छी है, दीज आर द आउट ऑफ द बॉक्स करियर ऑप्शंस। फिर उसके बाद फूड इंडस्ट्री में जा सकते हैं आप, क्वालिटी चेक में, रेगुलेटरी अफेयर्स में, बायोटेक में आप जेनेटिक्स में जा सकते हैं, AI में जा सकते हैं, जीनोमिक्स में जा सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके लिए। हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, फार्माकोमेट्रिक्स है, फार्माकोमेट्रिक्स इज नथिंग बट कंडक्टिंग द क्लिनिकल ट्रायल्स इन सिमुलेशन बेसिस, ये ऑप्शन मैं बोल रहा हूँ, ये ऑप्शन जो है बी फार्म एम फार्म के अलावा कोई अच्छा कर ही नहीं सकता है, बिकॉज आप लोगों को सब नॉलेज है फार्माकोकाइनेटिक्स की, आप लोगों को फार्माकोडायनामिक्स की नॉलेज है, we are the best people to do pharmacometrics. Pharmacometrics is conducting the clinical trials without conducting a clinical trial. Hai na kitna confusing sentence hai, conducting a clinical trial without conducting a clinical trial. Iska matlab hai kya aap pura clinical trial set up kar sakte hain only in the computer with the help of algorithms, with the help of mathematics, with the help of AI. Aapko statistics, purana data, sab, you don't have to go to people, you don't have to go to patients, aap bina patients ke use ke, bina hospital ke setup ke use ke, aap pura ka pura clinical trial kar sakte hain, that is called pharmacometrics, aur isse aap naye drug develop kar sakte hain bahut sare, abhi tak you won't believe there are 140 drugs which have been repurposed or you know repurposed with the help of pharmacometrics. Pharmacometrics ki salary to poochho hi mat yaar, lajabab, lakhon mein khelte hain wo log. They don't work for one client. They work for clients. They don't work for one company because one company cannot afford them. You know, WHO, हमारा World Youth Heart, जो क्या कहते हैं इसको World Health Organization, WHO and FDA, Food Drug, जो हमारा Food and Drug Administration है, these two had the aim of creating 20 pharmacometricians by 2020. 2020 तक उन्होंने सिर्फ 20 फार्माकोमेट्रिशियंस तैयार करने का बीड़ा उठाया था, एंड राइट नाउ देयर आर 1,000+ फार्माकोमेट्रिशियंस इन ऑल ओवर द वर्ल्ड, अराउंड द वर्ल्ड देयर आर 1,000+ फार्माकोमेट्रिशियंस एंड दे आर अर्निंग अ लॉट। पेटेंट ऑफिसर, यस, ये क्या पेशा, पेटेंट ऑफिसर है, ड्रग इंस्पेक्टर्स है, वो मैं आ रहा हूँ, वो तो नॉर्मल ट्रेडिशनल जॉब्स हैं, ट्रेडिशनल जॉब्स बोलता हूँ मैं उनको सबको, क्योंकि वो तो सबको पता है, कोई भी कर सकता है, बट मैं यहाँ हूं तो आपको आउट ऑफ द बॉक्स करियर ऑप्शंस जो कि आपको नहीं पता है वो सब चीजें मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। फार्माको इकोनॉमिक्स है, फार्माको इकोनॉमिक्स में आप वैल्यू एडिशन करिए, HEOR, हेल्थ इकोनॉमिक्स एंड आउटकम रिसर्च में आप थोड़ा सा सीखिए, व्हाट इज फार्माको इकोनॉमिक्स, इज नथिंग यार, फार्माको इकोनॉमिक्स इज लाइक टू एनालाइज द डिजीज बर्डन, किसी भी डिजीज का, किसी भी प्रॉब्लम का कितना बर्डन आ रहा है पब्लिक पे, कितना बर्डन आ रहा है गवर्नमेंट पे, कितना बर्डन आ रहा है पेशेंट पे, कितना बर्डन आ रहा है हॉस्पिटल पे, क्या क्या रिसोर्सेज यूज हो रहे हैं, कौन कौन से हम रिसोर्सेज को फिर कम कर सकते हैं, कैसे उन रिसोर्सेज का यूटिलाइजेशन कम कर सकते हैं और ऑप्टिमल यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, ये सब हमको फार्माको इकोनॉमिक्स में सीखते हैं, हेल्थ आउटकम्स रिसर्च में सीखते हैं ये सब। जस्ट गो फॉर द वैल्यू एडिशन फॉर दिस पर्पज ऑल्सो एंड यू विल बी you know joining the companies in pharmacoeconomics and HEOR. okay guys, so ye bhi ek out of the career out of the box career options ho sakte hain aapke liye. Just read about that and if nothing you can contact me and we'll discuss and see. Ye hai traditional
community, traditional career options, career opportunities tree for bee farms or farm D's or anyone. ठीक है, तो ये चीजें तो आपके गूगल, ये पिक्चर मैंने गूगल से लिया है, आपको भी ये गूगल पे मिल जाएगा. दिस पिक्चर यू कैन टेक फ्रॉम द गूगल एज वेल, आप वहां पे भी जाके पढ़ सकते हैं. और बट मैं आपको थोड़ा सा डिस्क्राइब कर देता हूँ. स्कोप ऑफ फार्मेसी, आप बोल रहे थे एंटरप्रेन्योरशिप में, आयुर्वेदिक प्रोडक्शन, सेल्फ एनालिटिकल लैबोरेटरीज खोल सकते हैं आप, लार्ज और स्मॉल स्केल प्रोडक्शन कंपनीज, मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स खोल सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च कर सकते हैं, जैसे हम मैंने स्टार्ट किया है कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन CRO, और उसके बाद आप टीचिंग में जा सकते हैं, डेफिनेटली टीचिंग में जा सकते हैं एमफार्म PhD करके. मिनिमम सैलरी इज 25,000, अभी तो 18,000 भी देते हैं लोग, बट मैक्सिमम सैलरी इफ यू आर ए NIPER डायरेक्टर यू कैन गेट 5 lakhs पर मंथ एज वेल, या फिर डिप्सर के डायरेक्टर है तो कहीं भी जा सकते हैं. मतलब दिस इज अ रेंज, टीचिंग है, और उसके बाद फार्मास्यूटिकल मार्केटिंग है. फार्मास्यूटिकल मार्केटिंग तो डेफिनेटली बी फार्म के पास जा सकते हैं. एज आई टोल्ड यू, मेरी भी 9,000 की जॉब लगी थी 2011 में, कहीं 9,000 रुपए महीने की जॉब थी जो मुझे कैंपस प्लेसमेंट कराया था उन्होंने, राइट. सो होता है फार्मास्यूटिकल रिटेल मार्केटिंग में, होलसेल मार्केटिंग में, और रीपैकेजिंग में, प्रोडक्ट मैनेजमेंट में, और जो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव से स्टार्ट होके, मैं कल आपको बताऊंगा गाइस के यू नो आई वाज इन उदयपुर yesterday and day before yesterday. तो मैं कल जो है, कल मैं सबसे पहले परसों उदयपुर में था. उदयपुर में हमारी एक वेबिनार थी, वहाँ पे सेमिनार थी गीतांजलि यूनिवर्सिटी में, तो मैं वहाँ पे था. और मेरे साथ जो थे कैडिला के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट डॉक्टर प्रमोद कुमार राजपूत थे. यू वॉन्ट बिलीव द पर्सन, द लेजेंड, लेजेंड कहते हैं जिनको, टेक्निकल गाय, उन्होंने BSc की, BPharm भी नहीं की, BSc की, और उन्होंने MR ज्वाइन किया. ठीक है, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव इन कैडिला लेबोरेटरीज इन, अभी आज से 39 इयर्स के पहले, 1982 में, मतलब अभी तो रिटायर हो गए, 1984 में उन्होंने कैडिला लेबोरेटरी ज्वाइन की एज MR, और आज वो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट कैडिला इंटरनेशनल यूनिट्स के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में बैठे हैं. और उन्होंने मतलब सीनियर वाइस प्रेसिडेंट से अभी वो रिलीव हुए हैं, और अभी भी उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में है कैडिला के. कैडिला के ये सोच लीजिए फाउंडर्स में से एक हैं, जो फाउंडिंग डायरेक्टर्स में से, फाउंडिंग मेंबर्स में से एक हैं, यू नो. सो करियर स्कोप तो बहुत है यार, बहुत है. कहीं भी जाइए, डेडिकेटेड होके रहिए, ठीक है. तो यू कैन बी द लेजेंड ऑफ योर ओन डेस्टिनी, राइट. उसके बाद प्रोडक्शन में है, क्वालिटी कंट्रोल है, ड्रग मैन्युफैक्चरिंग है, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग है, बल्क ड्रग प्रोडक्शन है, हर्बल एक्सट्रैक्शंस हैं, और गवर्नमेंट जॉब्स में देखिए हॉस्पिटल फार्मासिस्ट है पहले तो, फिर ड्रग इंस्पेक्टर्स है, गवर्नमेंट एनालिटिकल लेबोरेटरीज में काम कर सकते हैं. अगर आपको वैल्यू एडिशन की बात बोल रहा था, वैल्यू एडिशन फॉरेंसिक लैब में करिए, फॉरेंसिक लेबोरेटरी में आप काम कर सकते हैं. आप लेक्चरर्स, डेमोन्स्ट्रेटर्स बन सकते हैं मेडिकल कॉलेजेस में या फिर फार्मेसी कॉलेजेस में. और उसके बाद रिसर्च है, रिसर्च में कॉन्ट्रैक्ट रिसर्च है, सर्विस इन R&D है, एब्रॉड रिसर्च है, गवर्नमेंट लेबोरेटरीज हैं अगेन, मेडिकल इंस्ट्रूमेंट है, हर्बल ड्रग रिसर्च है. तो बहुत सारे चीजें, यू कैन गो एनीवेयर गाइस, यू कैन गो एनीवेयर. सो बहुत सारे ऑप्शंस हैं जो मैंने आपको आज बताए हैं. अगर आप प्रैक्टिस में हैं तो कम्युनिटी में जा सकते हैं, कम्युनिटी प्रैक्टिस में, कम्युनिटी फार्मासिस्ट, हॉस्पिटल फार्मासिस्ट, क्लिनिकल फार्मासिस्ट, आप किसी भी इस इन जोन में भी आप मतलब जो है मतलब आप जा सकते हैं, और आपके पास हर जगह इन चीजों का ऑप्शन रहेगा, ठीक है. तो ये जो है ये मेजर डोमेन्स में क्लिनिकल रिसर्च में बता देता हूँ. आप क्लिनिकल रिसर्च में, इफ यू आर इंटरेस्टेड इन क्लिनिकल रिसर्च, बिकॉज आई एम फ्रॉम क्लिनिकल रिसर्च, तो आप जो है साइंटिफिक कॉन्सेप्ट्स और रिसर्च डिजाइन में, मतलब आपके पास बहुत सारे डोमेन्स होंगे. आप अपने आप को सिर्फ और सिर्फ रिसर्च डिजाइन में भी ग्रो करा सकते हैं पूरे के पूरे. वहां पे डिपार्टमेंट्स होते हैं क्लिनिकल रिसर्च में, साइंटिफिक कॉन्सेप्ट के आपके पास कॉन्सेप्ट्स, अगर आप, इफ यू आर गुड इन थिंकिंग देन गो फॉर साइंटिफिक कॉन्सेप्ट्स एंड रिसर्च डिजाइन. क्या आप नई रिसर्च क्या करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, क्या करना चाहिए, वो सब चीजें रिसर्च डिजाइन में. देन एथिकल एंड पार्टिसिपेंट सेफ्टी कंसिडरेशन, के एथिक्स कंसिडरेशंस कैसे हैं, कहाँ से एथिकल अप्रूवल लेना है, कहाँ से रेगुलेटरी अप्रूवल लेना है, DCGI जाना है, या फिर अगर यूरोप में क्लिनिकल रिसर्च करनी है तो यू नो EMA से जाना है, US में करनी है तो FDA से जाना है. तो ऐसे मतलब एथिक्स पार्टिसिपेंट्स, एथिक्स पे ही पूरा काम कर सकते हैं आप, GCP गाइडलाइंस पे पूरा काम कर सकते हैं आप, गुड क्लिनिकल प्रैक्टिसेस गाइडलाइंस पे, ICH गाइडलाइंस पे, और यू नो पेशेंट्स को कितना कंपेंसेशन मिलना चाहिए, पेशेंट्स के लिए क्या कंसेंट फॉर्म होना चाहिए, वेबसाइट में क्या क्या डालना चाहिए, उनको कंपेंसेशन के लिए क्या क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होने चाहिए, वो सब चीजें एथिकल एंड पार्टिसिपेंट सेफ्टी में आता है. देन थर्ड इज इन्वेस्टिगेशनल प्रोडक्ट डेवलपमेंट एंड रेगुलेशन, अगेन ये भी क्लिनिकल रिसर्च का पार्ट है. देन क्लिनिकल स्टडी ऑपरेशंस, मतलब कौन सी साइट सेलेक्ट करनी है, कौन सा डॉक्टर सेलेक्ट करना है, कैसे पेशेंट सेलेक्ट करने हैं,
प्रोटोकॉल कैसे लिखनी है, मतलब पूरी चीजें वो क्लिनिकल स्टडी ऑपरेशंस में आती हैं, और कैसे स्पॉन्सर्स के और बीच में, स्पॉन्सर्स के और यू नो साइट के बीच में कैसे मेंटेन करनी है कम्युनिकेशन एंड एवरीथिंग। देन साइट मैनेजमेंट, कैसे डेटा कलेक्ट करना है, कैसे उस डेटा को भेजना है, कैसे साइट को मैनेज करना है, सब चीजें। फिर डेटा मैनेजमेंट, एज आई टोल्ड यू, डेटा इन्फॉर्मेटिक्स। उसके बाद लीडरशिप, मतलब उसमें क्योंकि बहुत सारे लोग जो होते हैं वो क्लिनिकल रिसर्च डायरेक्टर होते हैं, डेटा मैनेजर्स होते हैं, और टॉप लेवल पे लीडरशिप्स होती है। अगर आप इफ यू आर एनफ, देन इफ यू आर कैपेबल एनफ, यू कैन गो टू द लीडरशिप आल्सो, क्लिनिकल ट्रायल लीडरशिप। एंड देन कम्युनिकेशन एंड टीम वर्क, जो कि सारी टीम्स के बीच में कम्युनिकेट करता है। CRAs, क्लिनिकल ट्रायल मैनेजर्स, वो कम्युनिकेशन और टीम वर्क के इसमें काम करते हैं, डोमेन में। So there are multiple domains in clinical research. If you want to start after BPharm, you can directly jump into. Okay, guys, and these are the top pharma companies, Indian companies. अभी इस समय एक साल पहले ये I think 2022 December का है। Sun Pharma, Reddy, Divi's, Cipla, Torrent, Lupin, Abbott, Zydus, Alkem. और with that, guys, thank you very much. So I would like to thank again Jagannath University Management, faculty members and students. Dr. Ajay Nautiyal for contacting me for this. So guys, you can contact me or my team at support@clemet.in या फिर हमें LinkedIn पे। So best part is, अगर आप LinkedIn पे नहीं है तो LinkedIn पे जाइए सबके साथ। Literally, LinkedIn is the best professional connect for everyone. I'm telling you, make your IDs in LinkedIn, get connected with people. सारे के सारे professionals जो हैं, HR जो हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियां जो हैं, सब LinkedIn पे होती हैं। आपको direct contact करने को मिलेगा LinkedIn पे। ठीक है, LinkedIn is one of the best professional connecting things. आप Instagram पे बहुत सारा टाइम बिताते हैं, Facebook पे टाइम बिताते हैं, WhatsApp पे टाइम बिताते हैं, go to LinkedIn. ठीक है, LinkedIn पे आप हमारी कंपनी भी फॉलो कर सकते हैं, हमें भी, मुझे भी फॉलो कर सकते हैं, और मैं Instagram पे भी हूँ, और मतलब यू कैन कॉन्टेक्ट मी एनीवेयर, एंड दिस इज माई नंबर, माई टीम्स नंबर, वहां पे भी बात कर सकते हैं कभी भी। सो थैंक यू वेरी मच गाइज फॉर लिसनिंग, एंड नाउ ओवर टू द फैकल्टी मेंबर्स। थैंक यू गाइज, थैंक यू। So it is an honor to have the opportunity to express my appreciation to all the dignitaries present. I am great thankful the esteemed delegates of the webinar for their presence and efforts making this event success. I extend my sincere thanks to Honorable Chief Guest Dr. Ajit sir and team. I am sure all the students will be enriched by the webinar. Thank you so much, sir. Thank you so much. Guys, we can have the question answer session if you have right now for 10 minutes. I don't mind. If anyone have the question answers, please ask. My YouTube channel also, you can search by Ajit J. Singh. Okay, Dr. Ajit Singh ke naam se hai. Aur main link share kar dunga sir ke saath mein. To aap dekh sakte hai, YouTube pe bhi hai humara channel. Main ek minute mein dekhta hu. I think YouTube ka open hai. Ek second guys, main share kar deta hu abhi aapke saath mein. कोई क्वेश्चंस हैं गाइस मेरे लिए तो क्वेश्चंस प्लीज बताइए आप। इफ एनी क्वेश्चंस आई विल बी हैप्पी टू आंसर गाइस राइट नाउ। आई होप यू लाइक द सेशन। कुछ बचा है तो आप पूछ लीजिए। मेरी कंपनी बहुत सारे वैल्यू एडेड कोर्सेज कराती है सब चीजों में, मेडिकल कोडिंग में, क्लिनिकल रिसर्च में। अभी 6 महीने का क्लिनिकल रोज पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा इन क्लिनिकल रिसर्च स्टार्ट किया है हमने, वो मतलब उसकी फर्स्ट क्लास आज ही है, इंडक्शन क्लास। तो वो है, मेडिकल राइटिंग है, मेडिकल कोडिंग है, सारे कोर्सेज है, हम सारे कोर्सेज कराते हैं हर चीज में, रेगुलेटरी अफेयर्स में, और आपको फार्मा इकोनॉमिक्स में किसी में भी करना है। तो माय कंपनी इन एजुकेशनल सर्विसेज विंग, वी हैव अराउंड 200+ वैल्यू एडेड कोर्सेज राइट नाउ, एंड आई एम प्राउड टू से कि हमारा एमओयू है 150 कॉलेजेस के साथ में। तो अगर आपके कॉलेज के साथ में भी एमओयू होता है तो वी विल प्रोवाइड अ लॉट ऑफ थिंग्स। निखिल शर्मा, एज इज वेरी पर्सनल मैटर, बट स्टिल आई विल टेल यू, आई एम जस्ट 31। थैंक यू सर फॉर गिविंग दिस अपॉर्चुनिटी फॉर अस। श्योर वी विल कनेक्ट यू। गीता कुमार एक क्वेश्चन लेके आए हैं, हाउ इज AI इन्फ्लुएंसिंग फार्मा इंडस्ट्री? वेरी वेल, बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस कर रही है, क्योंकि AI का यूज आजकल कम्युनिकेशन में है बहुत ज्यादा, मेडिकल राइटिंग में है बहुत ज्यादा, फार्माकोविजिलेंस में भी है बहुत ज्यादा, और जो क्लिनिकल ट्रायल डेवलपमेंट में भी है, ड्रग डेवलपमेंट में भी है,
everywhere education mein bhi hai aur data annotation mein hai aur jahan pe hum ek bolte hain ki you know healthcare bridging hota hai, ek hota hai health care bridging, healthcare and technology bridging, उसको हम बोलते हैं medico technical bridging या फिर technico medical bridging, okay, जहाँ पे technical और medical science का दोनों का bridge होता है, जैसे कि मान लिया suppose एक हमको CT scan machine बनानी है, तो CT scan machine जो है वो अकेले doctor तो नहीं बना सकता है, engineer की जरूरत पड़ेगी, या फिर CT scan machine जो है अकेले engineer नहीं बना सकता, उसको doctor की जरूरत पड़ेगी, so doctor here means healthcare professional, that could be either a medical doctor, that could be either a PharmD, that could be either a M-Pharm, that could be either the person who knows the patients, who knows the, you know, pharmacotherapeutics, who knows the algorithm which is necessary for the machine development, anything, any kind of software development, so उसके लिए दोनों लोगों की जरूरत होती है, health science की भी और अपने मेडिकल की भी, ठीक है, तो इसके लिए आप सब लोगों को मतलब आपके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज है एआई में अभी, और एआई कोई ऐसा नहीं है कि जॉब्स नहीं मिलेंगे एआई के बाद, या एआई जो है मतलब आपकी जॉब कम कर देगा, नहीं, इफ यू आर कैपेबल इनफ, इफ यू आर गुड इनफ, इफ यू आर यू नो हैव अ पावरफुल ब्रेन, देन आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती एआई, यू कैन यूज द एआई फॉर द गुड थिंग्स, फॉर द वेल बीइंग, ओके, so thank you yes हमारी कंपनी भी प्रोवाइड करती है जॉब्स आफ्टर बी फार्म, डेफिनेटली आप जो है सीवी भेज सकते हैं हमारे support@climate.in पे, तो अगर कोई भी वैकेंसी वगैरह अगर होगी तो माय टीम विल रिप्लाई टू यू, डेफिनेटली फॉर श्योर, ओके गाइस, सो थैंक यू, नाइस मीटिंग यू एंड नाइस सीइंग यू एवरीवन, टेक केयर गाइस, टेक केयर, बाय बाय गाइस, टेक केयर, सी यू एवरीवन.